الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته وضح الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته واستوى على العرش كما يليق بجلاله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنهم ذلك لمن خشي ربه وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا وقال النبي صلى الله عليه وسلم فليبلغ الشاهد الغائب أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بھائی اور دوستو اللہ تعالی اس کائنات کا وحدہ لا شریک خالق اور مالک وہ اگر چاہتا تو ہم سب کو اپنی طاقت سے ڈنڈے سے سب کو سیکھا کرتا وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا لَوْ شَاءَ اللَّهُ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا تم پر اگر میں مسلط کر دیتا تو تم سارے ایمان لے آتے يَسْجُدُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ کائنات جتنی ہے انسان کے علاوہ سب اللہ کے سجدے میں ہیں وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا ساری کائنات کلمہ پڑھ چکی ہے مسلمان ہو چکی ہے تو اللہ چاہتا تو ہمیں بھی اسلام پہ زبردستی کھڑا کر دیتا دنیا میں کوئی غیر مسلم ہوتا ہی نہ کوئی نماز نہ چھوڑتا کوئی شراب نہ پیتا کوئی جھوٹ نہ بولتا کوئی قتل نہ کرتا کوئی چوری نہ کرتا کوئی ڈاکہ نہ ڈالتا اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کیا اس نے ہمارے اندر دو طاقتیں رکھیں فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا تیرے اندر برائی کی طاقت بھی رکھ دی ہے اور اچھائی کی طاقت بھی رکھ دی ہے اچھائی کی دعوت دینے کے لیے اللہ نے 125,000 نبیوں کو بھیجا اور برائی کی طاقت برائی کی دعوت دینے کے لیے کروڑوں شیطان آئے جو آج بھی موجود ہیں ان کا بڑا شیطان موجود ہے انبیاء تو چلے گئے ہمارے نبی بھی چلے گئے شیطان اپنی باطل دعوت کے ساتھ آج بھی موجود ہے خروج من الجنۃ والناس اور شیاطین الجن و شیاطین الانس والجن بے شمار انسانی شکل میں شیطان اور جنات میں سے شیطان بے شمار ہیں جو برائی کی دعوت دیتے ہیں انسان کو اللہ نے عقل دی ہے یہ ذہن بنا کر چلتا ہے اگر اس کا غلط ذہن بن جائے تو یہ نافرمانی کی طرف چلتا ہے اگر اس کا صحیح ذہن بن جائے تو یہ فرما برداری کی طرف چلتا ہے تو اللہ تعالیٰ ذہن سازی کرتا ہے زبردستی نہیں کرتا ذہن سازی کرتا ہے
तो चारों किताबें और छोटे छोटे छोटी छोटी किताबें और सवा लाख नबियों की दावत, वो सब जहन साजी की जबरदस्ती की नहीं थी। तो अल्लाह क्या जहन बनाता है, और इंसान अपने अंदर की ताकत से चलता है। ये पंखा अंदर की इलेक्ट्रिक सिटी से चल रहा है, अगर वो इलेक्ट्रिक ताकत इसके अंदर से निकल जाए तो इसको डंडे से नहीं चला सकते, इसकी मिन्नत खुशामद से भी इसको नहीं चला सकते। ये लाइट रोशन है अंदर की ताकत से, वो ताकत पीछे से काट दी जाए तो इसको आप न डंडे से चला सकते हैं न मिन्नत से चला सकते। इंसान अंदर की ताकत से चलता है, बाहर की ताकत, जानवर को गले में रस्सी डाल के खींचा जा सकता है, इंसान के साथ ऐसा नहीं हो सकता। ये अंदर की सोच से चलता है। तो अल्लाह मेरे भाइयों ये जहन बनाता है कि सारी कायनात का बनाने वाला एक अल्लाह, वो पहले सबसे पहले ये जहन बनाता है, इन्ना रब्बकुम अल्लाह, तुम्हारा रब अल्लाह है। मैं ये कहा करता हूँ अल्लाह को अल्लाह कहा करो, खुदा न कहा करो, अल्लाह को खुदा न कहा करो, अल्लाह को सिर्फ अल्लाह कहा करो। खुदा, तुम गुजराती वैसे खुदा कर देते हो, अल्लाह को अल्लाह कहा करो, अल्लाह को खुदा न कहा करो। मैं ये नहीं कह रहा हूँ ये नाजायज है, उलमा ने इस्तेमाल किया है, लेकिन मैं ये कहता हूँ दावे के साथ कि जैसे गॉड अल्लाह का तर्जुमा पूरा नहीं, गॉड अंग्रेजी में गॉड कहते हैं, लेकिन गॉड अल्लाह का पूरा तर्जुमा नहीं है। हिंदी में भगवान कहते हैं, ईश्वर कहते हैं, देवता कहते हैं, अवतार कहते हैं, उर्दू में खुदा कहते हैं, फारसी में यजदा कहते हैं, ये जितने अल्फाज हैं दुनिया में जो और जुबानें हैं उसमें मुख्तलिफ अल्फाज हैं, कोई लफ्ज अल्लाह का पूरा तर्जमा नहीं, खुदा अल्लाह का पूरा तर्जमा नहीं। खुदा अल्लाह की एक सिफत का नाम है, वो जात जो अपने बका में किसी की मोहताज ना हो, वो जात जो अपनी जात में किसी का मोहताज ना हो उसको खुदा कहते हैं। लेकिन अल्लाह के 99 नाम तो तिर्मिज़ी शरीफ में है कि इन्ना लिल्लाहि 99 इस्मा, अल्लाह के 99 नाम हैं जो इनको याद कर ले और इनके मुताबिक ज़िंदगी गुजारे जन्नत में दाखिल हो जाए। और अल्लाह के बेशुमार नाम हैं, अस्अलुका बिकुल्लि इस्मिन हुवा लका समैत बिही नफ्सक, अल्लाह मैं तेरे उस नाम के तुफैल तुझसे मांगता हूँ जो तूने अपना नाम खुद रखा, और अनज़लतहु फी किताब, तेरे उन नामों के तुफैल मांगता हूँ जो तूने अपनी किताब में उतारे, और अल्लमतहु अहदन मिन खल्क़, तेरे उन नामों के तुफैल अल्लाह मैं तुम्हें पुकारता हूँ जो तूने अपने खास खास बंदों को अपने नाम सिखाए, अविस्ताखरत बिही फी इल्म अल-ग़ैब इंदक, मैं तेरे उन नामों की तुफैल तुमसे मांगता हूँ जो नाम तूने किसी को बताए ही नहीं। अब अल्लाह के कुछ नाम तो वो हैं जो उसने अपना अपने अपने ज़ाती तौर पर अल्लाह ने अपना नाम रखा, वो अल्लाह है। फिर अल्लाह के कुछ सिफाती नाम हैं जो उसने किताब में उतारे, अल्लाह के कुछ सिफाती नाम हैं जो उसने अपने खास खास बंदों को इल्हाम किए, अल्लाह के बेशुमार सिफाती नाम हैं जो उसने किसी को भी नहीं बताए, क्योंकि अल्लाह तआला महदूद है। अल्लाह के सिर्फ 99 नाम नहीं, 99 तो एक अदद है और एक महदूद अदद है, और अल्लाह ला महदूद है। अल्लाह ताला अपनी तारीफ खुद बतलाता है, सुब्हानल्लाह मा फिस समावाति वल अर्द, सारी कायनात दस्तर वालों तुम्हारे रब की तस्बीह पढ़ती, तुम नाम ही पढ़ो तो उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। कितने जंगल हैं सारे इंग्लिस्तान में, कितने दरख्त हैं, हर दरख्त का एक एक पत्ता, पत्ते की एक एक रग तेरे रब का नाम ले रखा है। अज़ीज़ुल हकीम, इज्जत वाला, हिकमत वाला, लहू मुल्कु समावाति वल अर्द, जमीन आसमान का बादशाह, यहयी व युमीत, जिंदगी मौत का मालिक, वहू अला कुल्ली शैइन क़दीर, हर चीज पर क़ादिर। कैसा है अल अव्वल, और कैसा है वल आखिर, और कैसा है
والظاہر اور کیسا ہے والباطن، چار صفات اللہ یہاں لے کر آئے کہ میں کون ہوں، ہوا وہ کون ہے، وہ اول ہے، اس سے پہلے کچھ نہیں، وہ آخر ہے، اس کے بعد کچھ نہیں، وہ ظاہر بلند، اس سے اوپر کچھ نہیں، وہ باطن چھپا ہوا، اس سے چھپا ہوا کچھ نہیں، وہ بالکل شیء من علیم۔ تو اللہ اپنا تعارف کرواتا ہے کہ میں تو اول اور آخر ہوں، اول ہوں میری ابتدا کوئی نہیں، آخر ہوں میری انتہا کوئی نہیں، قدیم ہوں میری پہل کوئی نہیں، دائمی ہوں میرا آخر کوئی نہیں، ہر شے کا اول بھی ہے آخر بھی ہے۔ اتنے بڑے آسمان ہیں، اتنا بڑا عرش ہے، کہیں سے شروع ہوتا ہے کہیں ختم ہوتا ہے، اتنی بڑی جنت ہے کہیں سے شروع ہوتی ہے کہیں ختم ہوتی ہے، اتنی بڑی کائنات ہے کہیں سے شروع ہوتی ہے کہیں سے ختم ہوتی ہے، اللہ نہ کہیں سے شروع ہوتا ہے نہ کہیں ختم ہوتا ہے۔ عجب ذات ہے، سبحان اللہ، کیا عجب ذات، اس کی نہ کوئی ابتدا ہے نہ کوئی انتہا ہے، مجھے دیکھو تو سر سے نظر آؤں گا پاؤں پہ ختم ہو جاؤں گا، بس ختم۔ مسجد کو دیکھو تو ایک طرف سے دیکھو کہ دوسری طرف جا کر وہ ختم ہو جائے گی۔ لیکن میں اللہ کو سوچتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میری مجھے شروع میں دیکھنا چاہو تو ساری کائنات کی نظریں لے کر فٹ کر دو، مجھے نہیں دیکھ سکتی، میرا آخر دیکھنا چاہو تو ساری کائنات کی نظریں فٹ کر دو، میرا آخر نہیں دیکھ سکتے، میں ابتدا سے بھی پاک ہوں انتہا سے بھی پاک ہوں۔ اچھا، اب ذات اتنا بڑا اللہ، اتنا بڑا اللہ موجود، لیکن اس سے عجب بات ہے جو پاگل کر دیتی، میں ایک ذات ہوں طارق جمیل، میں ممبر پر بیٹھا ہوں، میں نے جگہ گھیری ہوئی، میں نے جگہ دی ہوئی، دو فٹ کی جگہ دی ہوئی، آپ سارے نیچے بیٹھے ہو، آپ سب نے جگہ لی ہوئی ہے، سارا حال بھر گیا ہے، اوپر کا حال بھر گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ یوں کہتا ہے کہ میں اتنا بڑا ہوں کہ نہ میری ابتدا ہے نہ انتہا ہے، لیکن میں مکان میں نہیں رہتا، میرا کوئی مکان نہیں، مکان کہتے ہیں چار چیز، مشرق مغرب شمال جنوب، چار چیزوں میں جو چیز گھری ہوئی ہے اس کو کہتے ہیں مکان، فوق تحت اوپر نیچے، چھ سمتوں میں جو چیز گھری ہوئی ہے اس کو کہتے ہیں مکان۔ تو مکان تو ہے مخلوق اور اللہ ہے خالق، وہ کہتا میں مخلوق میں سماتا ہی نہیں ہوں، میں مخلوق میں آتا ہی نہیں ہوں، مخلوق اب موجود ہے، موجود ہے اور مکان سے پاک ہے، موجود ہے اور زمانے اور وقت سے پاک ہے، موجود ہے شکل اور صورت سے پاک ہے، موجود ہے رنگ اور بو سے پاک، سب کو شکلیں عطا فرمائیں، خود ہر شکل سے پاک ہے، سب کو رنگ دیے، خود ہر رنگ سے پاک ہے، سب کو مرکب بنایا، ہاتھ پاؤں آنکھیں ناک، سب کو اجزاء سے بنایا، خود ہر جز سے پاک ہے، وہ ایک ذات ہے، ایک واحد ذات ہے، اس کے کوئی اجزاء نہیں ہیں، سب کو مختلف حالات میں جکڑا، خود ہر حال سے پاک ہے، سب کو زمانے کی قید میں باندھا، ماضی حال مستقبل، خود ہر حال سے پاک ہے، ہر زمانے سے پاک ہے، سب کو جگہ کا پابند بنایا، خود ہر جگہ سے پاک ہے، سب کو ضرورتوں کا پابند بنایا، خود ہر ضرورت سے پاک ہے، سب کو حاجات کا پابند بنایا، خود ہر حاجت سے پاک ہے، یہ اللہ ہے۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے یہ بات کی کہ میں اس کائنات کا بنانے والا اللہ ہوں، لیسٹر کی زمین جنگل میں نے بنایا، تو اس پر مجھے بات یاد آئی کہ اللہ کو ہم لوگ خدا کہتے ہیں، سارے خدا خدا کہتے ہیں، میں یہ کہا کرتا ہوں کہ اگرچہ یہ کوئی ناجائز نہیں ہے، لیکن یہ بات ضرور دعوے سے میں کہتا ہوں کہ خدا اللہ کا ترجمہ نہیں ہے، اللہ صرف اللہ ہے، اللہ صرف اللہ ہے۔ جب تم کہتے ہو نا اللہم، ایک لفظ ہے اللہ، اللہ کو لاتے ہو ساتھ اور ساتھ ہم ضمیر ملا تو اللہم، تو اللہ کے جتنے لا محدود صفاتی نام ہیں ان سب کے ساتھ تم نے اللہ کو پکارا۔ جب تم کہتے ہو یا خدا تو تم نے اللہ کی ایک صفت کو پکارا، اے خدا آپ نے اللہ کی ایک صفت کو پکارا، لیکن جب آپ کہتے ہو اللہم تو اللہ کے جتنے نام ہیں صفاتی
किताबों में, इंसानों के दिमागों में, अल्लाह के गैबी इलम में, उन सब के साथ आपने कहा है, ए अल्लाह मैं तुझे तेरी तमाम सिफात के साथ पुकारता हूँ। तो अल्लाह को अल्लाह कहो, अल्लाह को खुदा ना कहो। लफ्ज अल्लाह में एक सिफत है जो पूरी दुनिया के किसी लफ्ज में नहीं है। लफ्ज अल्लाह में एक सिफत है जो पूरी दुनिया के किसी लफ्ज में नहीं है। किसी लफ्ज का हर्फ निकाल दो, हर किसी लफ्ज का हर्फ निकाल दो, उसका मतलब बदल जाता है। तारिक मेरा नाम ले लो, इसका मतलब है रात को आने वाला। मैं तो दिन में आया हूँ, लेकिन इसका मतलब है रात को आने वाला। इसको ता हटा दो, ता तो ये बन जाएगा अरक। अरक का मतलब है बेकरार होने वाला। इसका अलिफ हटा दो तो ये बन जाएगा तर्क। तर्क का मतलब है ठक ठक करने वाला। आपको मिसाल दे रहा हूं, जमील, जमील का जीम हटा दो तो मैल बन जाएगा, मील बन जाएगा। या हटा दो तो जमल बन जाएगा, ऊंट बन जाएगा। तो ऐसे इसको फैला दो, दुनिया में जितने अल्फाज हैं उनका कोई हर्फ निकाल दो तो उसका सारा मतलब टेढ़ा हो जाता, वो ऐसा हो जाता। वैसे बैलेंस होता भी या ऐसा हो जाता है, या ऐसा हो जाता है, या उल्टा हो जाता है। जैसे जमील का मतलब खूबसूरत और जमल का मतलब ऊंट, कितना फर्क हो गया। लफ्ज़ अल्लाह में, लफ्ज़ अल्लाह में, लफ्ज़ अल्लाह में एक सिफत है, इसके जितने हर्फ निकाल दो इसका मतलब नहीं बदलता। अल्लाह, मैं कहता हूँ अल्लाह, अलिफ दो दाम हा अल्लाह। अब इसका मैं अलिफ हटा देता हूँ, तारिक का ता हटाया तो मतलब कहीं से कहीं चला गया, लेकिन अल्लाह का जब मैंने अलिफ हटाया तो पीछे बच गया लिल्ला। तो कुरान कहता है लिल्लाह मा फिस समावात व मा फिल अर्ض। फिर उसका मैंने अगला लाम भी हटा दिया, अगला लाम भी हटा दिया तो पीछे बच गया लहू। तो कुरान कहता है लहू मा फिस समावात व मा फिल अर्ض। फिर मैंने उसका आखिरी लाम हटाया, पहले लाम को बाकी रखा तो वो बन गया इलाहा। तो कुरान कहता है वह वल्लदी फिस समाए इलाहुन व फिल अर्द इलाहा। अब उससे अजीब बात है, मैंने सारे हर्फ हटा दिए, अलिफ भी हटा दिया, लाम भी हटा दिया, अगला लाम भी हटा दिया, हा को हटाकर उसकी पेश को बाकी रखा, उसकी सिर्फ आवाज को, पेश को बाकी रखा, तो वो भी अल्लाह पर दलालत करती है। कुरान कहता है अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हू। हू कोई लफ्ज नहीं बनता है, एक पेश की आवाज है, लेकिन चूंकि अल्लाह के साथ रिलेटेड है तो हू बोलू तो भी अल्लाह है, लहू बोलू फिर भी अल्लाह है, इलाह बोलू फिर भी अल्लाह है, और लिल्ला बोलू फिर भी अल्लाह है, और अल्लाह बोलू तो अल्लाह ही है। ये खुदा में ये बात नहीं है, भगवान में ये बात नहीं है, अवतार देवता ईश्वर यजदा में ये बात नहीं है, गॉड में ये बात नहीं है, ये सिर्फ अल्लाह में है, अल्लाह में। तो जब भी अल्लाह का नाम आए तो खुदा का शुक्र ना कहो, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह की मेहरबानी। तो अल्लाह ये खबर दे रहा है इन रब्बकुमुल्लाह, मैं तुम्हारा रब अल्लाह हूँ। कौन अल्लाह? अल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द फी सित्तति अय्याम, मैंने 6 दिन में जमीन आसमान बनाए, सुम्मा स्तवा अलल अर्श, फिर अर्श पर इस्तिवा किया, युग्शि लैल नहार, फिर मैंने दिन और रात का निज़ाम बनाया, यतलुबुहु हसीफा, इनको आगे पीछे चलाया, फिर मैंने असूरज बनाया, अशम्स चांद बनाया, वल कमर फिर सितारे बनाए, वल नुजूम फिर उनको अपने ताबे किया, मुसख्खरात बि अम्रे, सूरज भी अल्लाह के ताबे, चांद भी अल्लाह के ताबे, सितारे भी अल्लाह के ताबे, अशम्स तजरी लिमुस्तकर्रिन लहा, ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़ुल अलीम। सूरज जमीन से 12 लाख गुना बड़ा है, 12 लाख गुना बड़ा, और कोई वो ठोस चीज नहीं, गैसेस हैं, गैसेस, गैसेस का एक मजमूआ है, और उसका उसकी रफ्तार है 6 लाख मील फी घंटा की रफ्तार से
कुछ गैसेस ऐसे जा रही हैं, गैस गैस जा रही है। इस गैस को कंट्रोल करने के लिए अल्लाह ताला कह रहा है कि 6 लाख मील फी घंटा की रफ्तार से एक गाड़ी जा रही हो तो सिवाय अल्लाह के कोई नहीं जो उसे काबू कर सके। सिर्फ अल्लाह है जिसने उसे काबू किया हुआ है कि तजरील मुस्तकर रहा, तेरे रब ने सूरज का एक रास्ता बना दिया है, सूरज हमेशा उसी रास्ते पर चलता है, उस रास्ते के दाएं बाएं होता ही नहीं, होता ही नहीं। वल कमर कद्दरनाहु मनाज़िल, चांद के अल्लाह ताला ने मंजिलें तय कर दी हैं, हत्ता आला कल उर्जून القديم, बिल्कुल ऐसे बारीक हो जाता है, लशम सुजम बगी रहा, सूरज में सूरज की ताकत नहीं है, अंतुदलक القمر के चांद से टक्कर ले ले, वलल्लैल सابق النهار, और दिन में ताकत नहीं कि रात में ताकत नहीं कि दिन से आगे चली जाए। ये सब कुछ किस लिए है कि इसके पीछे ذلك تقدير العزيز العليم, ये एक ताकतवर रब है। قل انكم لتكفرون بالذي خلق الارض في يومين وتجعلون له اندادا ذلك رب العالمين, तुम किस रब का इनकार कर बैठे हो जिसने 2 दिन में जमीन को बिछाया, जिसने 2 दिन में तुम्हारे लिए धरती को बिछाया, ثم جعل فيها رواسي من فوقها, पहाड़ लगाए, وبارك فيها, इसमें बरकतें रखी, وقدر فيها اقواتها, قیامت تک जिन चीजों की जरूरत थी सब को जमीन के अंदर उतार दिया, في 4 ایام, ये 2 दिन इसमें मजीद लगाकर टोटल 4 दिन में तुम्हारी सारी जमीन को बनाया, सवा अलिसाइलीन। अब अल्लाह की कुदरत पे देखो, हमारी जमीन इस कायनात में एक डॉट है, डॉट डॉट से ज्यादा इसकी हैसियत कोई नहीं, एक पिन पॉइंट जितनी जगह घेरती है, अगर सारी कायनात को के सामने अगर जमीन को रखा जाए तो ये एक पिन पॉइंट के बराबर, एक डॉट के बराबर, एक जर्रे के बराबर है, बाकी सारी कायनात सितारे सैयारे, नासा वाले कहते हैं जो सितारे हमने देख लिए हैं अगर उनको सिर्फ गिना जाए तो गिनती करने के लिए 300 खरब साल की जरूरत है, सिर्फ उनकी गिनती करने के लिए 300 खरब साल की जरूरत है, और गैलेक्सीज हैं कोई 10 खरब के करीब गैलेक्सीज हैं, और उसमें खरब हाँ खरब सितारे सैयारे हैं, फिर ऊपर पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा छठा सातवां आसमान है, फिर उसके ऊपर कुर्सी है, उसके ऊपर अर्श है, फिर सातवें आसमान पर जन्नत है, फिर कहीं दोजख है, ये सब कुछ अल्लाह ताला कहता है मैंने 6 दिन में बनाया सारा कुछ, 6 दिन, خلق الارض خلق السماوات والارض في 6 ایام। तो हैरत की बात यह है कि इतनी बड़ी कायनात कि कोई उसकी हद नजर नहीं आती, उस सारी कायनात को बनाने में 6 दिन लगाए, उन 6 दिन में 4 दिन पूरे सिर्फ एक डॉट को बनाने में लगाए, बाकी 2 दिन में 7 आसमान भी बना दिए, कुर्सी भी बना दी, अर्श भी बना दिया, जन्नत भी बना दी, दोजख भी बना दी, सूर्य और वो सैयारे भी बना दिए, गैलेक्सीज भी बना दी, और पता नहीं क्या कुछ बनाने में सिर्फ 2 दिन, सारी कायनात के बनाने में 2 दिन, सिर्फ जमीन के बनाने में 4 दिन। ثم استوى الى السماء وهي دخان فقال لها وللارض ايتيا طوعا او كرها قالت اتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين واوحى في كل سماء امرها। फिर तेरा रब आसमान की तरफ मुतवज्जह हुआ, वो धुआं था, फिर उसने 2 दिन में 7 आसमान बना दिए, 2 दिन में 7 आसमान, जन्नत दोजख अर्श फर्श अर्श कुर्सी लौह कलम हर शय अल्लाह ने 2 दिन में बनाई, सिर्फ लेस्टर की और इंग्लिस्तान की 7 बर्रे आजम की जमीन को बनाने में अल्लाह ने पूरे 4 दिन लगाए। वइल अर्द कैफ सुतहत, देखो तो सही जमीन हमने तुम्हारे लिए कैसे बनाई है, अम्मन जअल अल अर्द करारा, कौन है जिसने तुम्हारे लिए जमीन को बिछाया हो अल्लाह के सिवा। तो एक ज़हन तो अल्लाह ये बनाता है कि सारी कायनात का बनाने वाला अल्लाह है, इसके बनाने में उसने किसी से मदद नहीं ली, सारा निज़ाम बनाकर वो थका नहीं, सारा निज़ाम बनाकर उसको कोई ऊंघ नहीं आई, कोई नींद नहीं आई। अगला ज़हन अल्लाह ताला ये बनाता है कि इस सारी कायनात के मालिक के बाद काबिज़ भी अल्लाह है, कब्ज़ा भी अल्लाह, लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्ज़,
لله ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى سرق لله المشرق والمغرب فإنما تولوا فثم وجه الله رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان فلا أقسم برب المشارق والمغارب يمسك السماوات والأرض أن تزولا يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. یہ ساری جو آیات میں نے پڑھی ہیں اس میں اللہ دوسرا ذہن یہ بناتا ہے کہ پوری دنیا کے انسانوں اس کائنات پہ اللہ کا قبضہ ہے, یہ اللہ کے قبضے میں ہے, اللہ کے ارادے سے ہے, اللہ کی چاہت سے ہے. اور یہاں وہ ہوتا ہے جب یہ ساری کائنات اللہ کے قبضے میں ہے تو یہاں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. یہاں آ کر اللہ بات یہاں اللہ بات لانا چاہتا ہے کہ ساری دنیا کے انسان یہ سمجھیں کہ یہاں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے, وہ نہیں ہوتا جو مال والے چاہتے ہیں, جو حکومت والے چاہتے ہیں, جو پاؤنڈ والے چاہتے ہیں, جو ڈالر والے چاہتے ہیں, جو دھن دولت سونے چاندی والی جو چاہتے ہیں, وہ نہیں ہوتا. یہاں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. یہ اللہ ذہن بنانا چاہتا ہے. نبیوں کے واقعات سے اللہ نے یہ ذہن بنایا کہ یہاں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. اللہ کی چاہت کے بغیر یہاں وہ دن چڑھتا ہے تو اللہ کے ارادے سے, رات آتی ہے تو اللہ کے ارادے سے, موسم بدلتے ہیں تو اللہ کے ارادے سے, ہوائیں چلتی ہیں تو اللہ کے ارادے سے, بادل اٹھتے ہیں تو اللہ کے ارادے سے, بارشیں ہوتی ہیں تو اللہ کے ارادے سے. آپ اللہ سے دھوپ مانگتے ہو, آپ پر سارا سال بادل چھائے رہتے ہیں. ہم اللہ سے بادل مانگتے ہیں, ہم پہ سارا سال دھوپ چھائی رہتی ہے. ہم دھوپ سے تنگ ہیں تم بادلوں سے تنگ ہو, تم اندھیروں سے تنگ ہو, ہم روشنیوں سے تنگ ہیں. تو کرنے والا تو کوئی اور ہے. تم چاہتے ہو انگلینڈ روشن دسمبر میں روشنیاں ہوں, پر دن میں بھی اندھیرا, رات میں بھی اندھیرا. ہم کہتے ہیں کوئی تھوڑا سا تو بادل ہو, کوئی اندھیرا ہو, پر دن میں بھی چاندنی, رات کو بھی چاندنی. تو کوئی اور ہے جو فیصلے کر رہا ہے. ہم کہتے ہیں یار تھوڑی ٹھنڈک کر دے تو ٹیمپریچر 50 تک جا رہا ہے, 50 تک. پچھلے دنوں میں نے فون کیا, ان کا جو 49 ٹیمپریچر چل رہا ہے, 49 ٹیمپریچر چل رہا ہے. تمہارا 30 ہوتا تو تمہاری تبانے باہر نکلے, تمہاری ہائے ہائے ہو رہی ہوتی. ادھر 49 50 50 تک 51 52 تک ٹیمپریچر جاتا ہے. تو یہ کون ہے جو ہمارے ارادوں کو توڑ رہا ہے؟ ہم ٹھنڈک چاہتے ہیں, گرمی آ رہی, آپ گرمی چاہتے ہو تو اور ٹھنڈک آ رہی ہے. آپ موسم کھلا چاہتے ہو, برف ہی گرتی جا رہی, برف ہی گرتی جا رہی, برف ہی گرتی جا رہی. سڑکیں سٹک ہو رہی ہیں, گاڑیاں بند ہو رہی ہیں, نظام زندگی مفلوج ہو رہا ہے, ایئرپورٹ بند ہو رہے ہیں, فضا میں دھند چھائی ہوئی ہے. یہ کون کر رہا ہے؟ میں صحت چاہتا ہوں, مجھے بیماریاں پکڑ لیتی ہیں. میں زندگی چاہتا ہوں, مجھے موت پکڑ لیتی ہے. میں خوشیاں چاہتا ہوں, مجھے غم پکڑ لیتے ہیں. میں دوستی چاہتا ہوں, مجھے دشمن ملتے ہیں. میں بھلا چاہتا ہوں, میرا برا ہوتا ہے. میں عزت چاہتا ہوں, میں ذلیل ہو جاتا ہوں. یہ میں غریب, میں فقر, میں غنی بننا چاہتا ہوں, میں فقیر ہو جاتا ہوں. یہ کون ہے جو فیصلے کر رہا ہے؟ ذالکم اللہ ربکم الحق. یہ اکیلا اللہ شہنشاہ ہے جو فیصلے کر رہا ہے. یہ اللہ ذہن, یہاں اللہ ذہن لانا چاہتا ہے کہ اس کائنات میں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. اللہ کے چاہے کو کوئی ٹال نہیں سکتا, اور جو اللہ نہ چاہے تو کوئی اس سے کروا نہیں سکتا. ان یمسسک اللہ بضر فلا کاشف له الا هو, وان یمسسک بخیر فهو على کل شیء قدیر. تیرا رب بھلائی کا ارادہ کرے تو برائی نہیں آتی, برائی کا ارادہ کرے تو بھلائی نہیں آتی. ان یمسسک اللہ بضر فلا کاشف له الا هو, تیرا رب مصیبت لائے تو راحت نہیں آ سکتی. وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ, تیرا رب بھلائی لائے تو مصیبت نہیں آ سکتی. مَا يَفْتَحِ اللَّهُ لِلنَّاسِ مِن رَّحْمَةٍ فَلَا مُمْسِكَ لَهَا, تیرا اللہ رحمت کا دروازہ کھول دے کوئی بند نہیں کر سکتا. وَمَا يُمْسِكْ, اور اگر وہ بند کر دے فَلَا مُرْسِلَ لَهُ مِن بَعْدِهِ, تو کوئی اس سے کھلوا نہیں سکتا. کوئی يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ, وہ رات کو لمبا کرے تو کوئی رات کو چھوٹا نہیں کر سکتا. وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ, وہ دن کو لمبا کرے جیسے آج کل کر رہا ہے تو کوئی دن کو چھوٹا نہیں کر سکتا. وہ موسموں کو بدلنا چاہے
तो हम उसके सामने खड़े नहीं हो सकते। वो मौसमों को उलटना चाहे तो हम उसके सामने खड़े नहीं हो सकते। वो जमीन को हिला दे तो हम उसके सामने खड़े नहीं हो सकते। वो आसमानों को झंझोड़ दे तो हम उसके सामने खड़े नहीं हो सकते। सूरज को बेनूर कर दे हम उसके आगे खड़े नहीं हो सकते। चांद को टुकड़े टुकड़े कर दे हम उसके आगे खड़े नहीं हो सकते। बादशाहों को बरसाता चला जाए रोकने न दे तो हम उसके सामने कुछ कर नहीं सकते। मोहब्बतों की बजाय नफरतों की आग लगा दे तो हम कुछ कर नहीं सकते। नफरत की बजाय मोहब्बत को ले आए तो सारी दुनिया के शैतान कुछ कर नहीं सकते। बरकतें ले आए तो बेबरकती न हो और बरकतें उठ जाएं तो कभी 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 बरकत का आप नाम न देखो। जैसे अब माल है बरकत कोई नहीं, माल है बरकत कोई नहीं, माल है बरकत कोई नहीं कि अल्लाह ने बरकतों को खींच लिया, बरकतों को उठा लिया। तो अल्लाह ये ज़हन बनाता कि इस कायनात में करने वाला बस्ती से गुजर रहे थे, लोग मरे पड़े थे, बादशाह ने हमला किया था, लोग सारे कत्ल कर दिए, लोग कत्ल हुए पड़े थे। तो उज़ैर अलैहिस्सलाम के दिल में आया इनको अल्लाह जिंदा कैसे करेगा, ये कैसे जिंदा हुआ। तो गधे पे सवार जा रहे थे, गधे पे सवार थे और साथ खाना भी था तो उनको थकावट शुरू हो गई। तो एक जगह उतरे, एक टूटी हुई दीवार, एक दरख्त था, दरख्त के साथ गधे को बांधा और दीवार टूटी की टेक लगाई। आगे अपने गधे का पालन और जो गधे का जो सीन होती है वो आगे रखकर उस तरह से दीवार उस तरह से टांगे रखी और अंगूर निकाले और उनको कपड़े में डाल के निचोड़ा, रोटी को रोटी के टुकड़े टुकड़े करके बर्तन में डाला और ऊपर अंगूर को निचोड़ा, ऐसे हाथों से निचोड़ा तो वो उसका रस निकला तो वो रोटी में उतर गया, रोटी उसके अंगूर के रस से तर हो गई। तो रोटी को ऐसे रखा कि ये जरा नरम हो जाए तो मैं इसे खाता हूँ और ऐसे टेक लगाई पीछे, ऐसे पीछे दीवार थी उसके साथ ऐसे टेक लगाई और पांव ऐसे रख दिए सामने और यूं हुए और यही अल्लाह ने अमातहुल्लाह मिअता आमिन, अल्लाह ने एक साल के लिए मौत, एक सौ साल के लिए मौत दे, सौ साल मौत दे। थुम्मा बअथहु, फिर अल्लाह ने खड़ा कर दिया, सौ साल के बाद अल्लाह ने जिंदा कर दिया। पूरे सौ साल वो गुजरगाह है, रास्ता है, किसी की नजर नहीं पड़ी, किसी ने देखा नहीं, लाखों लाखों किस्म के हालात आए, मौसम बदले, सांप आए, शेर आए, भेड़िया आए, गीदड़ आए, लूमड़ आए, बिच्छू आए, सब कुछ आया, सारा कुछ हुआ, लेकिन किसी को जुरत नहीं के हाथ लगा दे, हाथ लगा दे, हाथ लगा दे। उज़ैर अलैहिस्सलाम सौ साल के बाद अल्लाह ने उठाया। कम लबिथा, उज़ैर कितनी देर सोए, तो कहने लगे या अल्लाह ज्यादा ही नींद आ गई थी, एक दिन सोया, एक दिन। फिर सूरज को देखा तो दर जरा से ढल गया था, तो कहने लगे नहीं बाज़ा यौम, या अल्लाह आधा दिन सोया हूँ, आधा दिन, एक दिन नहीं आधा दिन सोया हूँ। तो अल्लाह ने फरमाया बल लबिथा मिअता आमिन, उज़ैर तू सौ साल यहाँ पड़ा रहा है, सौ साल, सौ साल। फंदर एला तआमे का व शराबे कलम या रसन्ना, जरा खाना देख अपना, देख कैसे करो ताज़ा है, सौ साल में खाना किधर रह जाना था, उसको तो वैसे ही अंगूर का रस डाला था, उसमें तो फंगस बड़ी जल्दी पैदा होता है, तो उसने तो हर शायद जीरो कर दे, कीड़े ने आके खा जाना था सारा कुछ, चींटियों ने खा जाना था। क्या देख तेरा खाना कैसे तरोताजा है कि अंगूर का रस अभी तक ताजा उसमें है, तेरी रोटी नरम है चुकी है और पानी देख जो तूने अपने मशकीजे में डाला हुआ था, तेरा पानी ना खुश्क हुआ है, ना बदबूदार हुआ है, ना उसका जायका बदला है, वो सब कुछ ठीक ठाक है। जो चीज जल्दी खराब होने वाली थी वो देख कैसे सलामत है, और गधा जो चार दिन चलने वाला था तेरा खोता किधर है, देख तो सही, मंजर इला हमार, तेरा गधा किधर, देखा तो गधा शरीफ वाइब है ही कोई, ना रस्सी ना डंडा ना हड्डी ना चूरा कुछ भी नहीं, खोता तो गायब है, मैंने मौत दे दी, उसे तुझे भी मौत दी थी, उसे भी मौत दी थी, उसे भी जिंदा करता हूँ, तुझे भी जिंदा। फंदुर इलल इज़ाम में कैफ़ नुंशिज़ुहा थुम्मा नक्सुहा लहमा, अभी देख मैं कैसे उसे मैं तेरे सामने मैं हड्डियाँ उसकी पैदा करता हूँ, उसमें गोश्त चढ़ाता हूँ, उसमें जिंदगी की रूह डालता हूँ, तेरे सामने तुझे भी जिंदा किया, उसे भी जिंदा करता हूँ, एकदम जमीन में से ही हड्डियों ने निकलना शुरू कर दिया, हड्डियाँ निकलना शुरू हुई और आपस में जुड़ना शुरू हुई और पूरा ढांचा खड़ा हो गया, फिर उस पर गोश्त चढ़ गया, फिर उस पर खाल चढ़ गई, फिर खोते ने नारा लगाया وَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ, तुझे खबर है कि नहीं कि अल्लाह सब कुछ करता है, बड़ी इज्जत वाला, बड़ी हिकमतों वाला, सारी कुदरतों वाला, सारी कुवतों वाला,
ये अल्लाह ज़हन बनाता है कुरान के जरिए से के करने वाला अल्लाह है। मूसा अलैहिस्सलाम 10 साल हो गए थे डंडे से बकरियां चराते हुए, 10 साल वो डंडे से बकरियां चरा रहे हैं, उसको टेक लगा रहे हैं, उसको पत्ते झाड़ रहे हैं, वो बकरियों को हाँ कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने बुला लिया अपने पास वादी मुबारक में, इन्नका बिलवादिल मुकद्दस तुवा, वादी तुवा में बुला लिया और उनसे कहा मैं तेरा रब तुझसे बात कर रहा हूँ। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया वमा तिलका बियमीन का या मूसा, अल्लाह ये नबियों के वाकयात से ये जहन बनाना चाहता है कि अल्लाह सब कुछ करता है, ये जहन बनाकर फिर अल्लाह अगला मुतालबा रखता है। तो मूसा तेरे हाथ में क्या है? तो मूसा अलैहि सलाम ने लंबी कहानी छेड़ दी, ये निकाली डंडा है, कहने के हे आसाया जी ये मेरा डंडा है, अतवक्कव अलैहा मैं इस पे टेक भी लगाता हूँ, वहुश पे आला गनमी मैं पत्ते भी झाड़ता हूँ, वली फीहा मआरिब उखरा और भी बड़े काम लेता हूँ, पठान की चादर बड़े काम आती है, ऐसे मैं पठान की चादर की तरह बड़े काम लेता हूँ। तो अल्लाह ताला ने कहा अंतहा जरा इसको डाल दो जमीन पर। ये बात अल्लाह इस किस्से से और हर किस्से से ये एक ज़हन पीछे लाना चाहिए। मैं रोजाना एक ही बयान कर रहा हूँ, एक ही बयान कर रहा हूँ, कभी लंबा कभी मुख्तसर, कि अल्लाह सब कुछ करता है, अल्लाह सब कुछ करता है, लिहाजा अल्लाह के आगे सर झुकाओ। जब अल्लाह सब कुछ करता है तो अल्लाह के आगे सर झुकाओ, अल्लाह के आगे सर झुकाओ, पैसे के आगे सर न झुकाओ, चीजों के आगे सर न झुकाओ, मिट जाने वाली दुनिया के आगे सर न झुकाओ, सिर्फ अल्लाह के आगे सर झुकाओ। तो अल्लाह ताला ने कहा अल्तहा या मूसा, मूसा जरा जमीन पर डाल दे। अल्काहा, मूसा अलैहिस्सलाम ने जमीन पर डाला, जमीन पर गिरने से पहले तो शूं करता हुआ सांप बना और इतना बड़ा जैसे वो अफ्रीका का लंबा सांप होता है कई कई मीटर का, वो कई मीटर लंबा सांप बना और जहरीला बना और तेज रफ्तार बना, और उसने जो ऐसे मुंह खोला तो मूसा अलैहिस्सलाम जो भागे अल्लाह के फजल से, पीछे मुड़ के ही नहीं देखा। अल्लाह ताला ने बड़े हंस के कुरान की आयत उतारी है, वल्ला मुदबरन वलम युअक्किब, मेरा मूसा मुंह मोड़ के ऐसा भागा कि पीछे मुड़ के ही नहीं देखा। पीछे मुड़ के क्यों नहीं देख रहे थे? कि पीछे मुड़ के देखने से रफ्तार टूट जाती है, तो उनको डर था अगर पीछे मुड़ के देखा तो ये मुझे खाएगा, लिहाजा उन्होंने शूट लगा दी, चल रहे टका टक टका टक। अल्लाह ताला ने फरमाया मूसा ये तो तेरा डंडा था ना, या ना मेरा नहीं, ये तो अब तेरा है, मैंने तुझे दे दिया है तेरा, अब तो ये तेरा है, मेरा नहीं है, तू ले जा, मुझे कोई जरूरत नहीं है, मुझे कोई जरूरत नहीं है। तो अल्लाह ताला ने कहा खुद है, अरे पकड़ ना। कहा ना ना मैं ना पकड़ू, तेरी मखलूक है मैं ना पकड़ू। फरमाया कहा खुद हा वला तखफ, पकड़ो और डरो नहीं। डरते क्यों? क्या यार डरूं क्यों ना, खाता है मुझे, मैं डरूं ना तो क्या करूं, मैं नहीं पकड़ता, तेरी मेहरबानी हो, भागे जा रहा, बात भी भागे भागे कर रहा है, रुक के बात नहीं कर रहे, भागते भागते बातें कर रहे। अल्लाह ने तीसरी दफा कहा खुद फइन्ना का मिनल आमिनीन, मूसा पकड़ ले मैं गारंटर हूँ, तुझे कुछ नहीं कहेगा। अल्लाह की गारंटी पे खड़े हुए, अल्लाह ने जमाना नहीं तो खड़वा, वो ऐसे और मुंह खोले हुए और शौं शौं करता हुआ। तो मूसा अलैहिस्सलाम की टांगें कांप रही, कि मूसा अलैहिस्सलाम ने तो पहले अल्लाह की कुदरत को देखा नहीं, जिससे हमने अल्लाह की कुदरत को देखा नहीं। नबियों को तो अल्लाह गैब दिखा देता है, हमें कहता है गैब पर ईमान लाओ, हमें किससे सुनाकर हमसे ईमान का मुतालबा करता है। नबियों को बराह रास्त दिखाता चूंकि उनका ईमान आला दर्जे का बनाना होता है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ज़ाहिरी इल्म के मुताबिक काम पर हैं, तो एक छोटा सा रुमाल अपने हाथ पे लपेट लिया, उनका पकड़ो तो हाथ पे रुमाल लपेट लिया। तो अल्लाह ताला ने फरमाया ये क्या कर रहे हो, ये रुमाल पे लपेटा है, ये रुमाल तुम्हें बचा लेगा? तो कहने गई अल्लाह मुझे डर लगता है। तो अल्लाह ताला ने कहा तेरा डर तो मैं निकालना चाहता हूँ, कुछ नहीं है, सब कुछ तेरे अल्लाह का इरादा। अच्छा अब ये भी नहीं कहा कि दुम से पकड़ ले चलो जान बच जाए, पीछे से पकड़ लो, नहीं मुंह में हाथ डाल मुंह में। अब मूसा अलैहिस्सलाम के ऐसे हाथ कांप रहे थे ऐसे, और यूं जाके ऐसे उंगली ने टच किया उसके मुंह को, तो अल्लाह ने डंडा बना के हाथ में वापस, और लेस्टर वालों को ये पैगाम दिया कि इस जहान में वो होता है जो अल्लाह चाहता है, वो होता है जो अल्लाह चाहता है, वो होता है जो अल्लाह चाहता है, और वो नहीं होता जो अल्लाह नहीं चाहता। लिहाजा भाई क्या करना है, ला इलाहा इल्लल्लाह,
सारी कायनात से नजरें हटानी है, ला इलाहा इल्लल्लाह, सारी दुनिया से नजरें हटानी है, ला इलाहा इल्लल्लाह, सारी दुनिया के सोने चांदी से नजर हटानी है, ला इलाहा इल्लल्लाह, जमीन आसमान से नजर को हटाना है, ला इलाहा इल्लल्लाह, आग पानी मिट्टी हवा से नजरों को हटाना है, ला इलाहा इल्लल्लाह, इनसे बनी हुई चीजों से नजरों को हटाना है, ला इलाहा इल्लल्लाह, सारे सोने चांदी से नजरों को हटाना है, ला इलाहा इल्लल्लाह, पाउंड डॉलर से नजरों को हटाना है, ला इलाहा इल्लल्लाह, हर शय लाख के नीचे लर ने ला की तलवार के नीचे लाकर हर शय को जेर जबर कर दिया कि मशरिक को भी ला कर दो, मगरिब को भी ला कर दो, जनूब को भी ला कर दो, शिमाल को भी ला कर दो, आसमानों को ला कर दो, जमीनों को ला कर दो, जिब्रील को ला कर दो, मिकाइल को ला कर दो, इसराइल को ला कर दो, इसराफील को ला कर दो, अर्श के फरिश्तों को ला कर दो, जन्नत को ला कर दो, दोजख को ला कर दो, इनमें जाती कुछ नहीं जो है अल्लाह का रखा, जाती कुछ नहीं जो है अल्लाह का रखा, जाती कुछ नहीं जो है अल्लाह का रखा है, दरियाओं को ला कर दो, समंदरों को ला कर दो, पानियों को ला कर दो, पत्थरों को ला कर दो, पहाड़ों को ला कर दो, सोने को ला कर दो, चांदी को ला कर दो, इंसानों को ला कर दो, जिन्नात को ला कर दो, फरिश्तों को ला कर दो, हवाओं को ला कर दो, बादलों को ला कर दो, सूरज को ला कर दो, चांद को ला कर दो, और सितारों को ला कर दो, शुमाल जनूब को ला कर दो, फौक व तहत को ला कर दो, ताकतवर को ला कर दे, कमजोर को ला कर दे, इज्जतदार को ला कर दे, जलील को ला कर दे, गनी को ला कर दे, फकीर को ला कर दे, लाख की तलवार से खेल और सारी कायनात को जेरो जबर करके कहे जो ला कहा वो ला हुआ, वो ला भी उसमें ला हुआ, जुज ला हुआ, कुल ला हुआ, फिर क्या हुआ, अल्लाह हुआ। अल्लाह, ये अल्लाह जहन बनाता है कि इस कायनात में वो होता है जो अल्लाह चाहता है, वो होता है जो अल्लाह चाहता है, वो होता है जो अल्लाह चाहता है, जो अल्लाह नहीं चाहता वो नहीं होता। लिहाजा मैं क्या करूँ, मैं अल्लाह की मान लू। ये है अगला नुक्ता कि मैं जब सब कुछ अल्लाह के हाथ में देखता हूँ तो मैं अल्लाह, जैसे आप सब कुछ पौंड में देखते हो, आपको सब कुछ पौंड में नजर आता है कि पौंड है तो सब कुछ है, पौंड नहीं तो कुछ नहीं, तो पौंड के लिए जान भी लगी, माल भी लगा, मुल्क भी छोड़ा। आप तो इंग्लिस्तान के नहीं हो, कोई हिंदुस्तान से आया, कोई पाकिस्तान से आया, कोई बांग्लादेश से आया, और इतने लंबे लंबे सफर करके शुरू के जमानों में इतनी तकलीफें उठा के आया, तो अब ये किस लिए आया कि पौंड में कामयाबी, पौंड में काम बनते नजर आ रहे हैं। मैंने क्या दिखाया कि अल्लाह के हाथ में सब कुछ है और काम अल्लाह से बनते हैं, काम अल्लाह बनाता है, जिंदगी मौत का मालिक भी अल्लाह है, इज्जत और जिल्लत का मालिक भी अल्लाह है, मशरिक़ मग़रिब का मालिक भी अल्लाह है, शिमाल और जनूब का मालिक भी अल्लाह है, हवाओं फिजाओं का मालिक अल्लाह है, खलाओं का मालिक अल्लाह है, नारी नूरी का मालिक अल्लाह है, शर्क गर्ब का मालिक अल्लाह है, जिंदा मुर्दा का मालिक अल्लाह है, आबी खाकी नारी नूरी का मालिक अल्लाह है, समुद्रों दरियाओं का मालिक अल्लाह है, चौपाओं दो पाओं उड़ने वाले, रेंगने वाले, तैरने वाले, डसने वाले, धाड़ने वाले, फाड़ने वाले, चिंगाड़ने वाले, गुर्राने वाले, इन सब का मालिक अल्लाह है। ये सब अल्लाह के सामने झुके हुए हैं, सब शेर में ताकत अल्लाह ने रखी, हाथी में ताकत अल्लाह ने रखी, भेड़ी में खून खारी अल्लाह ने रखी, सांप में जहर अल्लाह ने बनाया। सांप को तो क्या खबर कि मेरे मुंह में जहर है, उसे क्या खबर कि जहर कैसे बनता है और जहर क्या चीज है। अल्लाह ने उसके मुंह में वो गिजा खाता है तो जहर बनती है और मक्खी गिजा खाती है तो शहद बनता है, ये अल्लाह कर रहा है। मक्खी खाए तो शहद बन जाए, सांप खाए तो जहर बन जाए, एक का काटा मर जाए और एक की थूक से शिफा मिले, ये अल्लाह कर रहा है। जब मेरे भाइयों अल्लाह ही सब कुछ है और अल्लाह के हाथ में सब कुछ है और अल्लाह के इरादे से सब कुछ होता है, तो फिर क्या करो, अल्लाह की मान लो, अल्लाह की मान लो, अपने इरादे छोड़ दो, अपनी चाहतें छोड़ दो, अपनी तरतीबें छोड़ दो, अपनी पसंद छोड़ दो, ये अल्लाह तू क्या चाहता है, ये ला इलाहा इल्लल्लाह है कि हम अल्लाह के सामने सर झुकाएं। अल्लाह ने अपने मानने का तरीका बता दिया। लेस्टर में रहो
या मदीने में रहो या मक्के में रहो, एक ही तरीका है जो ला इलाहा इल्लल्लाह का दूसरा जुज है मोहम्मद रसूलुल्लाह, कि मेरी मानने का रास्ता है मोहम्मद रसूलुल्लाह, कि मेरे नबी के तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारो, मेरे नबी के तरीके के मुताबिक अपने आप को बनाओ। और सबसे आला सबसे अफजल जिसकी पैदाइश से पहले ही खबरें आ रही हैं, पहले नबियों को खबरें दी जा रही कि एक नबी भेजने वाला हूँ, ऐसा नबी होगा कि जिसके जरिए से लाखों करोड़ों अरबों इंसानों को जहन्नम से नजात दे के जन्नत में डालूंगा, वो मेरा हबीब होगा, मैं उसका हबीब होगा, वो मुझे नाराज नहीं करेगा, मैं उसे नाराज नहीं करेगा करूंगा, मैंने उसका नाम मुतवक्किल रखा होगा, वो बड़े अखलाक वाला होगा, बड़े मीठे बोल वाला होगा। एक अजब सिफत पहली किताबों में है कि वो इतनी तवाज़ो से चलेगा जमीन पर, इतनी तवाज़ो से कि चलते चलते पांव उसका चिराग पर आ जाए तो चिराग भी बुझने ना पाए। परवाज़ कैसी होगी कि एक कदम में सातों आसमान पार करके अल्लाह के दरबार में पहुंच जाए। परवाज़ ऐसी बुलंद है कि सातों आसमान चीर जाए और अल्लाह के सिदरतुल मुंतहा को भी पार कर जाए और अल्लाह के अर्श को भी पार कर जाए और ऊपर 70,000 नूर के पर्दे हैं वो भी पार कर जाए और अल्लाह और हबीबुल्लाह आमने सामने हो जाए। परवाज़ ऐसी बुलंद है और जमीन पे चलता कैसे है, चलता कैसे है कि अल्लाह ताला पहली किताबों की बात, लौ यमशी अला सिराज लम युतफिहु मिन तहत कदमैहि मिन सकीनतिहि, जमीन पर इतनी आजजी से चलेगा, इतना मस्कीन बनकर चलेगा कि चलते चलते उसका पांव चिराग के ऊपर भी आ जाए तो चिराग बुझने न पाए। ऐसी तवाज़ुल सकीनत लिबासहु, वो देखोगे तो तुम्हें मस्कीन नजर आएगा, मैं मस्कन मस्कीन पना उसका लिबास बना दूंगा, वल बिर्रा शिआरहु नेकी उसकी पहचान बना दूंगा, वल हक मंतकहु हक उसका बोल बना दूंगा, वल अदल सीरतहु अदल उसकी सीरत बना दूंगा, वल हदी इमामहु हिदायत उसका इमाम बना दूंगा, अहमद इस्महु अहमद उसका नाम होगा, अल इस्लाम मिल्लतहु इस्लाम उसका मजहब होगा, अहदी बिही बाद अद्दलाल उसके जरिए से गुमराहों को हिदायत दूंगा, अफ्तहु बिही आदानन सुम्मा उसके जरिए से जिनके कानों में डांट पड़ गए हैं वो डांट निकाल के हक की आवाज उनके दिलों के अंदर पहुंचाऊंगा, आयुनन उमिया और अंधों को रोशनी अता करूंगा, कुलूबन गुल्फा जो दिल पर्दों में लिपके हुए हैं उनके पर्दे हटाकर उसमें ला इलाहा इल्लल्लाह का नूर जगाऊंगा, शमा जलाऊंगा, वो तीन तीन दिन के फाके से होगा, उसके पेट पे दो दो पत्थर होंगे पर उसके घर में रात को चिराग नहीं जलेगा फकर की वजह से, पर उसकी तुफैल सारा आलम रोशन होगा। घर में चिराग नहीं जलता है, अंधेरा है, पर अपना चेहरा ऐसा नूरानी है कि अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा कपड़ा सी रही थी, उनके हाथ से सुई गिर गई तो अंधेरे की वजह से उनको सुई नजर नहीं आ रही, तो ऐसे ऐसे हाथ मार रही थी सुई किधर है, ऐसे ऐसे इतने में अल्लाह के नबी कमरे में दाखिल हुए तो आपके चेहरे के नूर से सुई जगमग करने लगी। रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन तो नूर नबुव्वत चेहरे के नूर से सुई रोशन हो गई, सुई रोशन हो गई। हजरत अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखकर औरतों ने हाथ काट दिए थे, قطعنا ايديهن وقلنا حاشا لله ما هذا بشر ان هذا الا ملك كريم, औरतों को औरतों ने यूसुफ को देखा तो हाथ काट लिए। अम्मा आयशा फरमाती हैं अगर अल्लाह अगर वो औरतें मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखती तो वो हाथ काटने के बजाय सीने चीर के बैठ जाती। अल्लाह ने ऐसा हुस्न अता फरमाया, हसीनन अब हसीन थे, वसीमन अब वसीम थे, कसीमन अब कसीम थे। हसीन उसे कहते हैं जो देखने में खूबसूरत नजर आए और वसीम उसको कहते हैं जिसको देखने से दिल न भरता हो, बस देखते जाओ देखते जाओ देखते जाओ। जो अबू बकर ने कहा था मेरी पसंदीदा चीज है आपके चेहरे का दीदार करना, आप पर माल खर्च करना और मेरी बेटी आपके निकाह में है, मुझे तीन चीजें पसंद हैं आपके चेहरे का दीदार करना। वसीम उस हस्ती को कहते हैं जिसको देखने से दिल न भरता हो, तो आपको देखने से किसी का दिल नहीं भरता था, आपको देखने से किसी का दिल नहीं भर रहा था। अल्लाह ताला ने आपकी पैदाइश भी शुरू से ऐसे फरमाई कि हर बच्चा जब
पैदा होता है तो माँ के पेट की गंदगी साथ लेकर पैदा होता है, लेकिन दुनिया में वाहिद बच्चा मोहम्मद बिन अब्दुल्ला पैदा हुए कि जब वो पैदा हुए तो माँ के पेट की गंदगी का एक जर्रा आपके बदन पर नहीं था। आप धुले हुए पैदा हुए, माँ के पेट से धुले हुए पैदा हुए, साफ पाक पैदा हुए, और नाप और आंत मिला होता है। लेकिन जब आप दुनिया में तशरीफ लाए तो आपकी नाप और माँ की आंत माँ के पेट से कट के बाहर आई, बाहर नहीं काटना पड़ा, बाहर नहीं काटना पड़ा। जब बच्चे का खतना बाहर होता है, हमारे नबी पैदा हुए तो माँ के पेट से खतना करवा कर आए, आपका खतना दुनिया में नहीं हुआ है। हुसन पैदाइशी है, पैदाइशी है। और जब आप पैदा हुए तो माँ ने तो आपकी दाई थी शिफा बिनते आमर, वो बड़ी हैरान होती है कि ये कैसा बच्चा है कि जो पाक धुला हुआ साफ और सारे कमरे में खुशबू फैल गई, नूर फैल गया और नाक कटी हुई है, खतना हुआ हुआ है। तो वो हैरान, उसने बच्चे को अपनी माँ के पहलू में लिटाया, पहलू में बच्चे को ऐसे पहलू में लिटाते हैं, माँ के पहलू में लिटाया। बच्चे की उम्र 15 मिनट है, 20 मिनट है, आधा घंटा है, पहलू में लिटाया तो ये मासूम बच्चे में एकदम जैसे बिजली का करंट दौड़ा और उस बच्चे ने पूरी ताकत से करवट बदली और सजदे में सब पूरा सजदा, फुल सजदा, जैसे बड़े आदमी सजदा करते हैं, लंबा। माँ भी कांप रही, दाई भी कांप रही, दोनों डर रही, ये क्या है, ये क्या माजरा है। और आप लंबे सजदे में पड़े हुए, फिर सजदे से आपने ऐसे सर उठाया और यूं मुंह आसमान की तरफ किया और फिर उल्टे हाथ पर टेक लगाई और सीधे हाथ को यूं ऊपर उठाया और मुट्ठी बंद करके उंगली का इशारा आसमान की तरफ किया। जब अल्लाह के नबी ने यूं उंगली का इशारा किया तो सारी कायनात में नूर भी नूर फैल गया। हजरत अम्मा आमना फरमाती, पूरी दुनिया मेरे ऊपर रोशन हो गई, पूरी कायनात रोशन हो गई और मैंने ईरान के महल देखे, रूम के महल देखे, यमन के महल देखे और मेरे बिल्कुल करीब आ गए। आसमान के सितारे लगता था मेरे सर के ऊपर गिरने लगे हैं और मेरे सर के ऊपर आ गए आसमान के सितारे। जन्नत की हूरों को जमीन पर उतार दिया गया आपके इस्तकबाल के लिए। और इधर आप पैदा हुए, इधर एक समंदर की मछली दूसरे समंदर में कभी नहीं जाती, एक दरिया की मछली दूसरे दरिया में कभी नहीं जाती, एक पानी की मछली दूसरे पानी में कभी नहीं जाती। सिर्फ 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 एक दफा जब से दुनिया बनी है एक दफा हुआ। जब आप पैदा हुए तो एक समंदर की मछलियां दूसरे समंदर की मछलियों के पास गई और उनको मुबारक दी के दो जहान के सरदार चूंटियां एक दूसरे को मुबारक दे रही हैं, दो जहान के सरदार आ गए। मछलियां मुबारक दे रही हैं, दो जहान के सरदार आ गए। आप सिर्फ जिंदा इंसानों के नबी नहीं हैं, आप बेजान जानदार जानवरों के भी, मखलूकात के भी ऐसे नबी हैं। है, है, है। सिर्फ आपकी उम्र 12 साल है और आप चचा के साथ तिजारत पर गए हैं तो क्या देखते हैं कि एक दरख्त के साए में सारे लोग बैठ जाते हैं, आपको बैठने की जगह नहीं मिलती है तो आप धूप में बैठ जाते हैं। सारा मजमा साए में बैठा है, अबू तालिब के काफिला, और आपको जगह साए में नहीं मिलती, आप धूप में बैठते हैं तो एकदम चंद शाखें आगे बढ़ के आपके बरस से साया कर देते हैं। शाम में ही वाकया सुना रहा हूँ, शाम के दरख्तों को पता है ये 12 साल का बच्चा आने वाले वक्तों का नबी है, आने वाले वक्तों का रसूल है। आप एक जुमे का खुतबा देते थे खड़े होकर और पीछे सुतून था, ऐसे लकड़ी का सुतून था, उसके साथ आप टेक लगाते थे, खजूर का पिलर था जिसके साथ आप टेक लगाते थे। मजमा ज्यादा हो गया तो लोगों ने अर्ज किया, रसूलुल्लाह मजमा ज्यादा हो गया, आप पीछे नजर नहीं आते तो आप जरा ऊंचे हो जाएं ताकि पिछलों को नजर आए तो हम मिंबर बनाते हैं। तो आपने फरमाया बनाओ, मेरा मिंबर बनाओ, तो मिंबर बन गया और यहाँ रखा गया। ये मेरे नबी का घर, ये वो पिलर और ये मिंबर। आप अपने घर से निकले आए और ये पिलर को आपने क्रॉस किया और मिंबर पर पांव रखा। इस बेजान खुश्क लकड़ी के तने ने देखा खजूर के कि आज मेरा नबी मुझसे जुदा हो गया। फहन्ना हनीन अलइशार, उसने इतने जोर से चीख मारी कि सारी मस्जिद गूंज उठी और जोर जोर से रोने लगा। वो रोने लगा, खुश्क तना रोने लगा। आप
अपना उसको ऐसे देखा, फिर नीचे उतरे और उसको जाकर ऐसे आपने गले लगाया ऐसे, और फिर उसे फरमाया अमा तरदा अन तकूना नखल अल जन्ना याकुल मिनके अहलुहा, एक सौदा तो मुझसे करो, मैं तुझसे जुदा हो जाता हूँ कि अब मजमा ज्यादा हो गया है, और इसके बदले मैं वादा करता हूँ तुम्हें जन्नत का दरख्त तो बनवा देता हूँ, जन्नती तेरे मेवे खाएंगे। तो एकदम वो रोते रोते ऐसे उसकी आवाज आई और वो चुप हुआ, और आप मिंबर पर तशरीफ फरमा हुए और जमीन फटी और वो पिलर जमीन में गायब हुआ, और अल्लाह के नबी की दुआ पूरी हुई, उसी वक्त अल्लाह ने उसको जन्नत में पहुंचा दिया। हसीन और जमील पैदाइशी तौर पर सारा आलम में नूर फैल गया, नूर फैल गया। तो हजरत अम्मा आमना ने परेशान होकर बच्चे को उठाया और गोद में लिया कि बच्चा कैसा है, तो एकदम घर की छत फटी और उसमें से एक बादल अंदर आया, और उस बादल ने अल्लाह के नबी को अपने लपेट में ले लिया और गोद में से गायब कर, ऐसे लगा जैसे बच्चा गोद में से गायब हो गया है, और गोद के अंदर में से आवाज आई तूफू बिही मशारिक अल अर्द व मगारिबहा, इस बच्चे को मशरिक मगरिब फिरा दिया जाए, लियारफु बिस्मिही व नअतिही व सूरतिही, इस बच्चे को फिरा दो सारी कायनात में ताकि लेस्टर वालों को भी पता चल जाए कि ये है मोहम्मद रसूलुल्लाह, और इसकी नकल उतारनी है, इसके पीछे चलकर नजात मिलेगी, इसके पीछे चल के नजात मिलेगी, इसके पीछे चलकर रास्ता मिलेगा। वआतूहु खुलक आदम, और आवाज आ रही इस बच्चे को आदम अलैहिस्सलाम के अखलाक दो, शीस अलैहिस्सलाम की मार्फत दो, और उसे नूह अलैहिस्सलाम की शजाअत दो, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दोस्ती दो, ये मासूम बच्चे के लिए आवाज आ रही, और इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी दो, और साले अलैहिस्सलाम की फसाहत दो, और लूत अलैहिस्सलाम की हिकमत दो, और इसहाक अलैहिस्सलाम की रजा दो, और याकूब अलैहिस्सलाम की बशारत दो, और यूसुफ अलैहिस्सलाम का जमाल दो, हुस्न यूसुफ, यूसुफ अलैहिस्सलाम का हुस्न दो, और मूसा अलैहिस्सलाम का जलाल दो, और यूशा अलैहिस्सलाम का जहाद दो, और दानियाल अलैहिस्सलाम की मोहब्बत दो, और इलियास अलैहिस्सलाम का वक़ार दो, और अय्यूब अलैहिस्सलाम का दिल दो, और दाऊद अलैहिस्सलाम की जुबान दो, और यूनुस अलैहिस्सलाम की इताअत दो, और यहया अलैहिस्सलाम की पाकदानी दो, और ईसा अलैहिस्सलाम का ज़ुहद दो, और सवा लाख तमाम नबियों को जो दिया गया वो सारा इस बच्चे को दे दो। पैदा होते ही आपके अंदर ये उतार दिया गया। हजरत अब्बास फरमाते हैं या रसूल अल्लाह, मैंने तो बचपन में आपको देख लिया था कि आप कोई बड़ी शान वाले होंगे। आपने फरमाया कैसे देख लिया था, कापा बचपन में घर में चारपाई पर लेटे छोटा बच्चा, ऊपर चौदहवीं का चांद था, रात का वक्त था, आप लेटे लेटे ऐसे ऐसे हाथ मार रहे थे और ऐसे पांव चला रहे थे, तो मेरी नजर चांद पर पड़ी, तो जब आप हाथ ऐसे करते तो चांद इधर हो जाता था, जब आप ऐसे करते चांद इधर हो जाता था, जब आप पांव यूं करते तो चांद उधर हो जाता था, जब आप हाथ ऐसे करते तो चांद ऐसे हो जाता था। मैंने बड़े गौर से देखा आपके हाथों की हरकत से चांद दाएं बाएं हरकत कर रहा था, ऐसे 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 उसमें मूवमेंट हो रही थी। तो आपने फरमाया मुस्कुराकर कानन कमर युनादीनी व युहाकीनी, चांद मुझे कहानियां सुनाता था, मुझे लोरियां सुनाता था, और मुझे रोने से रोके रखता था। जिसको लोरियां देने के लिए चांद जमीन पर उतर आए वो कैसी हस्ती होगी, उसकी सुन्नत कैसी अजीम होगी, उसका तरीका कितना अजीम होगा। अल्लाह ने एक हस्ती से प्यार किया, एक हस्ती से प्यार किया, एक हस्ती से प्यार किया, उसे अपना हबीब बनाया, उसे अपना महबूब बनाया, और फिर उसकी कसम उठाई ला अमरो, ऐ मेरे महबूब मुझे तेरी जान की कसम, उसके चेहरे की कसम उठाई। वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, कुछ अरसा वही नहीं आई, काफिर कहने लगे इसका रब इसे छोड़ गया है, इसका रब इस पे नाराज हो गया है। तो एक दिन हजरत खदीजा के मुंह से भी निकल गया, या रसूल अल्लाह कहीं अल्लाह नाराज तो नहीं हो गया, ये बात अल्लाह के नबी के दिल को लगी कि हाय अब तो अपने भी कह रहे हैं कि अल्लाह नाराज हो गया। ये कहना था कि जिब्रील भागता हुआ पसीने पसीने हुआ और पहुंचा और आकर अल्लाह का पैगाम, जब कोई आदमी जल्दी में आता है ना तो वो इत्मीनान से बात नहीं करता,
उसके लहजे में तेजी होती है, ये हो गया, ऐसे हो गया, ये हो गया, वो हो गया, ऐसे होता है, वो इत्मीनान से बात नहीं करता। तो ये जो सूरत है ना, ये इत्मीनान में नहीं आई, ये ऐसा ही है। वो तो हाँ वो नहीं निकल सका मोहब्बत जा कर मखला बोले ना खरा तो खैर उल्ला के मन उला बोले सब फल जा कर बुक फतरला अलग ये जीत कर यतीम फआवा वो वजद कमा फहदा वो वजद कमा फगना इस लहजे में ये आयत उतरी है, सूरत उतरी है कि जिब्रील हांफता हुआ कांपता हुआ कि हाय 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 मेरे नबी के सीने पे गम आ गया, मेरे नबी के दिल पे गुबार आ गया, मेरा नबी मेरे बारे में बदगुमान आ गया, जिब्रील भागो, जिब्रील भागो और मेरा कलाम लेके जा और मेरी तरफ से कसमें उठा के बता कि मुझे कसम है दिन और रात की, मैं तुम पे नाराज नहीं, मैंने तुम्हें नहीं छोड़ा। ये एक तर्जमा। दूसरा तर्जमा, वद्दुहा ऐ मेरे महबूब मुझे कसम है तेरे रोशन इल्म की, मैंने तुम्हें नहीं छोड़ा, मैं तुम पे नाराज नहीं हूँ। मुझे कसम है तेरी, वद्दुल्लैल इदा सजा मुझे कसम है तेरी सत्तारी की चादर की कि जिसमें तू गुनागारों को छुपा लेता है, मैंने तुम्हें कोई नहीं छोड़ा। अल्लाह कसम उठा रहा, वद्दुहा वद्दुल्लैल इदा सजा मैं मुझ जाकर ये जिब्रील को सांस चढ़े हुए हैं। अब आखिरी तर्जमा इमाम राजी ने किया, वद्दुहा हाय हाय वद्दुहा हाय वद्दुहा है मेरे महबूब मुझे तेरे खूबसूरत चेहरे की कसम। अरे अपने नबी की नकल उतारो, अरे अपने नबी की नकल उतारो, अपने नबी की नकल उतारो, जिस चेहरे की अल्लाह ने कसमें खाई उस चेहरे की नकल उतारो। वद्दुहा मुझे तेरे खूबसूरत चेहरे की कसम, वल्लैल इदा सजा मुझे तेरी स्याह जुल्फों की कसम। इतना देने वाला हूँ कि तू राजी हो जाएगा, खुश हो जाएगा। ये आयत आपकी शान में सबसे बुलंद है, मैं तुम्हें इतना दूंगा कि तू राजी हो जाए। अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा मैं तूर पे आ, मूसा अलैहिस्सलाम ने दौड़ लगाई। अल्लाह ताला ने पूछा दौड़ के क्यों आए हो, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा लितरदा अजलतु इलैका रब्बि लितरदा, या अल्लाह इसलिए कि तू राजी हो जाए। पूरी दुनिया के इंसानों से कहता रिदवानुन मिन अल्लाह अकबर लेस्टर वालों मुझे राजी करो, मुझे राजी ना किया तो हलाक हो जाओगे, बर्बाद हो जाओगे। नबियों से कहता है, जिन्नात से कहता है, रसूलों से कहता है, फरिश्तों से कहता है, इंसानों से कहता है, कायनात से कहता है, बाहुबल से कहता है, खुश्क तर से कहता है, जानदार बेजान से कहता है, जिंदा मुर्दा से कहता है, मुझे राजी करो, मुझे राजी करो, मुझे राजी करो। और जो रब, जो रब, जो इलाह, जो मालिकुल मुल्क, जो शहनशाह, जो बादशाह अव्वलीन आखरीन, जो सारी कायनात के इंसानों को कहता है मुझे राजी करो, वो कहता है ऐ मेरे हबीब मैं तुझे राजी करूंगा। जिससे मोहब्बत होते हैं उसकी हर चीज को महफूज किया जाता है। ये जो म्यूजियम बने हुए हैं ये मोहब्बत की निशानियां हैं कि उनकी चीजों को महफूज किया हुआ है। अल्लाह ने अपने हबीब से इश्क किया, उसकी हर अदा को महफूज किया। जब आप गमगीन होते थे तो आप ऐसे बैठते थे। अगर ये बात हमें शरीयत में मालूम ना होती तो हमारी शरीयत में कोई फर्क नहीं पड़ना था। पर जिससे इश्क होता है, जिससे इश्क होता है उसकी हर हर अदा महबूब होती है। अजिदुल मलामत फी हवा की लज़ीज़तन हुब्बन लिज़िक्र के फलयलुमन लुब्बमु, आशिक हों में इश्क कमा में दिल रखें वांग पहाड़ा हो, सह सह बदियां हजार उलाम हैं कर जाने बाग बहारा हो, मंसूर जय चुप सूले जिथे जड़े वाकिफ कुल इसरारा हो, सजने सिर चाई न बाहो तोड़े काफिर कहन हजारा हो, आशिक सोई हकीकी जेड़ा कतल माशूक दे मन ने सिर न जोड़े ते मुंह न मोड़े भमें सौ तलवारा खन्ने, सच्चा इश्क हुसैन दबाहु सिर दिते ते राज न भन्ने। ये गुजरातियों को तो समझ में आया नहीं होगा, पंजाबियों को क्योंकि ये मेरी जुबान की शायद थी। हाय हाय इश्क किया है ओ भाइयों, अल्लाह के नबी से अल्लाह के वास्ते इश्क करो, अल्लाह के वास्ते इश्क करो, अल्लाह के वास्ते अल्लाह के नबी से प्यार करो। मुझे एक महीना हो चला मैं रोज एक ही बयान कर रहा हूँ, अल्लाह उसके रसूल को अपना बना दो, अल्लाह उसके रसूल को अपना बना दो, उसे अपना बना दो, उसे अपना बना दो। उसको अल्लाह ने प्यार दिया, उसको उससे प्यार किया, उसे अपना बनाया। हमें कहता है इसके बन जाओ, इसके सांचे में ढल जाओ, इसके तरीकों में ढल जाओ,
इसकी जिंदगी अपनी जिंदगी बना लो तो मेरे महबूब बन जाओ, मेरे महबूब बन जाओ। सारी कायनात से कह रहा है कि मुझे राजी करो, और खुद कह रहा है मेरे हबीब मैंने तुम्हें राजी करना है, मैंने तुम्हें राजी करना है। और अगली सुनाऊं इस पर अल्लाह के नबी ने क्या कहा था, अल्लाह के नबी ने कहा था या अल्लाह फिर मैं भी उस वक्त राजी होऊंगा जब तू मेरी सारी उम्मत को माफ कर। तो जब आप गमगीन होते थे तो आप यूं करके बैठते थे, अगर ये बात हमें मालूम ना होती तो क्या फर्क पड़ता। लेकिन ये अल्लाह का इश्क है अपने हबीब के साथ, तो उसकी छोटी छोटी अदाओं को भी महफूज रखा। ये आपके आप दाढ़ी को सीधे हाथ से पकड़ते थे और ऐसे टेक लगा कोनी की टेक लगा के ऐसे बैठ जाते थे, ये आपके गम की निशान। जब आप खुश होते थे तो आपके यहाँ गालों से नूर निकलता दिखाई देता था। जब आप किसी से नाराज होते थे तो उसकी बेइज्जती तो करते नहीं थे, बेइकरामी तो करते नहीं थे, और नाराजगी अपनी जात की वजह से होती नहीं थी कि फलाने मुझे ये कहा। नाराजगी होती थी उसके किसी अमल की वजह से, तो उसको तंबीह करने के लिए, उसकी तरबियत के लिए उससे नाराज होते थे। तो आपकी नाराजगी का सुभान अल्लाह बहुत बड़ा गुस्सा कैसे आया, इधर से अबू हुरैरा आ गए और आप उन पर नाराज हैं, तो आपने देखा अबू हुरैरा आ गया तो आप यूं मुंह करके बैठ गए, बस ये आपका गुस्सा था। सुभान अल्लाह, इधर से आ गया अबू हुरैरा, अनस आ गया, आप अनस पे नाराज हैं तो आप अनस को देखकर यूं मुंह करके बैठ जाते थे, भाई ये गुस्सा था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बर्दाश्त है, क्या बर्दाश्त है। आपका ज्यादा से ज्यादा ये गुस्सा था, नाराजगी का इजहार ही होता था कि यूं मुंह करके बैठ, क्या यूं मुंह करके बैठते। जब आप मजलिस में चौक हमेशा चौकड़ी मार के बैठते थे, मजलिस में आपके बैठने का ये अंदाज था। मजलिस आपकी फजर के बाद एक मजलिस रोजाना लगती थी, सफर के अलावा फजर मदीने में फजर के बाद एक मजलिस रोजाना इशराक तक होती थी। उसमें दुनिया के किस्से भी होते थे, दीन के किस्से भी होते थे, हंसी मजाक भी होता था, खाने पीने की बातें भी होती थी, जन्नत की बातें भी होती थी और आखिरत की बातें भी होती थी और दुनिया की बातें भी होती थी। पुराने जमाने के सहाबा किस्से सुनाया करते थे, हजरत असाद बिन जुरारा, उसैद बिन हुजैर, उसैद बिन हुजैर एक सहाबी हैं, वो बड़े मजाकिया थे, बहुत सहाबा में भी हर मिजाज के लोग थे, बड़े मजाक करने वाले थे और बड़े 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 हंसाने वाले हंसने वाले थे। तो हजरत उसैद बिन हुजैर इतने लतीफे सुनाते थे अल्लाह के नबी की मजलिस में कि सहाबा पेट पकड़ के कोई ऐसे गिरा पड़ा होता था, कोई ऐसे गिरा पड़ा होता, और अल्लाह के नबी भी हंस रहे होते थे। ये नहीं कहते थे लायानी हो रही है, आपके साथ हंसते थे, आप भी उनकी बातों का मजा लेंगे। हज़रत अनस से किसी ने पूछा अल्लाह के नबी के अखलाक तो बताओ, कल क्या पूछते हो, अगर हम दुनिया का जिक्र करते तो वो दुनिया का जिक्र करते, अगर हम खाने का जिक्र करते तो वो खाने का जिक्र करते, अगर हम आखिरत का जिक्र करते तो वो आखिरत का जिक्र करते। कभी टोका टाके नहीं की, कहते तो तुम मेरे होते क्या, तुमने दुनिया की बातें शुरू कर दी। उसैद बिन हुजैर हंसाते थे और हंसा हंसा के हंसा और हंसा हंसा के सहाबा को जमीन पे गिरा देते थे। तो आपकी फजर के बाद की मजलिस से लगती, एक साथ ये नुएमान रजी अल्लाह तआला अन्हु, सुवैद नुएमान, अबू बकर तिजारत वगैरह, नुएमान बदरी सहाबी, तो वो वहाँ गए मुल्क शाम तिजारत कर, तो अबू बकर किसी काम गए तो नुएमान ने सुवैद से कहा मुझे खाना खिलाओ। सुवैद कहने गए अबू बकर आएगा तो खिलाऊंगा, वो कहने मुझे भूख अभी लगी है, तो कहता अबू बकर आएगा, तो अबू बकर आएगा तो खिलाऊंगा, कश मैं तेरा इलाज करता हूँ। वो आगे मंडी में चले गए, मंडी में गए कहने के एक अरबी गुलाम बेचना है, क्या क्या क्या, क्या दोगे, बस उसमें सिर्फ एक ऐप है बाकी ठीक है, जब तुम उसे पकड़ोगे तो वो कहेगा मैं आजाद हूँ, ये न सुनना बस पकड़ के ले जाता। दस ऊंटनिया, तो दस ऊंटनियों में सौदा कर दिया, उनसे दस ऊंटनियां ले ली, और आकर कहने के वो खड़ा, उन्होंने आकर उसके गर्दन में तोप डाला, कहने क्या कर रहे हो, तुम्हें खरीद लिया का, मैं आजाद हूँ का, मुझे हाँ हमें पहले पता तुमने ये कहना था। सीट के ले गए, सीट के ले गए, अबू बकर आए, अबू बकर आए तो कहने लगे सुलेमान किधर है, मेहमान कहने लगे मैंने बेच दिया था तेरा बेड़ा घर, क्यों बेच दिया का, उसने मुझे रोटी नहीं खिलाई, मैंने बेच दिया। तो वो दस ऊंटनियां लेकर गए
वो हमको रसम उठनी है वापस की सलाबत को छुड़ा कर लाए। जब ये आए वापस मदीने में और अल्लाह के नबी को किस्सा सुनाए तो अल्लाह के नबी कभी हंसते हंसते आपके दाढ़े बाहर निकल आए और सहाबा हंस हंस के गिर गए और पूरा एक साल ये लतीफा मस्जिद नबी में रोज सुनाया जाता पूरा एक साल। अल्लाह के महबूब की फजर के बाद की मजलिस आप चौकड़े मार के बैठते थे और आपकी आम आदत से आप पूछते हाँ भाई किसी ने कोई ख्वाब देखा, किसी ने कोई ख्वाब देखा, कभी आप चुप करके खामोश बैठ सुबह शुरू फरमा देते थे, कभी आप खामोश हो जाते थे तो फिर सहाबा आपस में बातें शुरू कर देते थे, फिर आप उनकी बातें सुनते थे बड़ी मोहब्बत के साथ, वो जाहिलियत के किस्से सुनाते अपनी चोरी के डाके के अपने इश्क के किस्से सुनाते तो आप उनके किससे बड़े मजे लेकर सुनते थे। जब कभी आप उनसे गुफ्तगू फरमाते थे तो आप अपना ये सीधा हाथ फिर उल्टा अंगूठा इसको लेकर ऐसे ऐसे आप बातें भी करते थे और यूं भी करते रहते थे। ये आपकी बेसाख्ता हरकत थी, यहाँ आपके हाथ होते थे और आप ऐसे करते रहते थे, ये आपकी आदत मुबारक थी। जैसे एक जिस्म में कोई ना कोई हरकत होती है तो ये आपके जिस्म की हरकत थी, बगैर इरादे के आप ऐसे फरमाते रहते थे ऐसे फरमाते रहते थे। ये इतनी छोटी छोटी बातें भी अल्लाह ने अपने महबूब की हम तक पहुँचा दी। जब आपको कोई दाईं तरफ से बुलाता या रसूल अल्लाह तो आप कभी सर मोड़ के नहीं कहते थे जी फरमाइए, बल्कि पूरा उसकी तरफ ऐसे मुड़ते थे फिर कहते थे जी फरमाइए। जब आपको इधर से कोई बुलाता या रसूल अल्लाह तो ऐसे मुंह नहीं फेरते थे हाँ भाई क्या हुआ, बल्कि पूरा उसकी तरफ ऐसे फिरते थे फिर कहते थे जी फरमाइए क्या बात। आपकी चाल में तवाज़ु जब छोटे कदम रखते थे और चाल में तेजी होती थी और कंधे झुका के चलते थे, ऐसे अकड़ के नहीं चलते थे, कंधे झुका के चलते थे, नजर नीची रखते थे, नजर उठाते नहीं थे। आप मर्दों में भी कभी नजर नहीं उठाते थे, कभी कभी ऐसे आप नजर दौड़ाते थे तो फिर किसी में जरूरत नहीं होती थी आपके चेहरे पर नजर डाल सकते। तो मेरे भाइयों, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक पाकीज़ा हस्ती हैं, एक पाक ज़ात हैं। अल्लाह को राज़ी करना है तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों को अपने तरीक़े बना लो, उनकी ज़िंदगी को अपनी ज़िंदगी बना लो। वो मौजूद है, महफूज है, मकतूब है, ज़िंदगी के हक। अगर हमें अल्लाह के नबी की बकरियों के नाम ना पता होते तो कोई फ़र्क पड़ता? वह अल्लाह के नबी की 10-9 बकरियाँ थी, एक बकरा था। अब ठीक है कि 9 बकरियां थी, एक बकरा था, उम्मे ऐमन उसको चराती थी और शाम को दूध निकाल कर जिस घर में आप होते थे उस घर में वो दूध पहुंचा दिया जाता था। इतनी अगर ये बात ना भी होती, अगर इस बात का तस्करा ना भी होता तो बकरियों के तस्करे ना करने या करने से शरीयत को क्या फर्क पड़ता है? पर मेरे रब का इश्क जो था एक ही से तो इश्क किया, अरे तुम भी उसी के आशिक बन जाओ, दिल उसी को, अल्लाह उसके रसूल को दिल दे दो, उसकी गुलामी में आ जाओ, उसकी गुलामी में आ जाओ। नकल उतार लो, नकल, नकल उतारने से आदमी पास हो जाता है तो मोहम्मद मुस्तफ़ा की नकल उतारो, अल्लाह को शर्म आ जाएगी, अल्लाह को हया आ जाएगा। अजवा, सुकिया, बरका, जमजम, वर्सा, इतलाल, इतराफ, कमरा, गैफा, ये 9 बकरियां हैं जो मेरे नबी की थी जिनका दूध निकाला जाता। इनमें 10वां बकरा था उसका नाम था यून। इसमें एक बकरी कमरा आपकी जिंदगी में मर गई, इतना बारीकियां अल्लाह ने लिखवा दी थी, इतनी बारीकियां अल्लाह ने लिखवा दी। आपको क्या पसंद था? ताजा रोटी, बकरे का अगले बाजू का गोश्त आपको पसंद था, गर्दन का गोश्त आपको पसंद था, दूध आपको पसंद था, खजूरों में आपको 2 खजूरें पसंद थी, एक बरनी एक अजवा। बरनी बड़ी सस्ती खजूर है, कोई लेता ही नहीं हो, कोई खरीदता ही कोई नहीं बरनी को, वो 5-6 रियाल को किलो की खजूर है, वो अल्लाह के महबूब की पसंदीदा खजूर थी। और अजवा महंगी है, एक आपको अजवा पसंद थी, एक आपको बरनी पसंद थी, शहद आपको पसंद था, सिरका आपको पसंद था। ये बातें अगर हमें ना भी मालूम होती कोई फर्क नहीं। और सुनो, अब सर्दियों में आप अंदर सोते थे, गर्मियों में आप बाहर सोते थे, सुभानअल्लाह। जुमा की रात जब सर्दी बढ़ जाती तो अब आपने अंदर सोना है, तो आप किस दिन अंदर सोते थे? जुमा की रात से आप अंदर सोना शुरू करते थे। और जब सर्दी कम पड़ना शुरू हो जाती और गर्मी शुरू होती तो आप बिस्तर बाहर लगाना है, तो आप जुमे की रात बिस्तर बाहर लगाते थे।
इतने में कुछ मेरे रब ने लिखवा दिया, नहीं छोड़ा उसकी किसी शय को। उसकी हर हर अदा, हर हर अदा मर मिटे उसकी अदाओं पर, कि मेरे रब ने उस हबीब को वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा, ये अजब सूरत है, मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى। पहले तो अल्लाह ने कसमें उठाई, मुझे कसम है तेरे रोशन चेहरे की, मुझे कसम है तेरी स्याह ज़ुल्फ़ों की। माथा चौड़ा था आपका, चेहरा गुलाबी था आपका, और चांद चौदहवीं रात के चांद की तरह गोल चेहरा था आपका। हमें आपकी लंबी थी, पलकें आपकी लंबी थी, नाप यहाँ से उठा हुआ था, आगे से बारीक था, सर बड़ा था, बाल स्याह काले घने थे, और उसकी आप कभी कंघी करते हुए कभी ऐसे उसको डिवाइड करते थे, मांग निकालते थे, कभी सीधे निकालते थे, कभी नंगे सर जिंदगी में नहीं फिरे, कभी नंगे सर जिंदगी में नहीं फिरे, जिंदगी में नंगे सर नहीं फिरे, सिवाय एहराम की हालत के या एक दफा नंगे सर नमाज पढ़ाई के, कपड़ा ही कोई नहीं, कपड़ा ही कोई नहीं, फकर ऐसा था। तो जब कभी आपका नंगा सर होता था तो मांग में से नूर निकलता दिखाई देता था, नूर, जब आप मुस्कुराते थे तो आपके दांतों से नूर निकलता दीवारों पर पड़ता दिखाई देता था, ऐसे खूबसूरत अल्लाह ने आपको दांत अदा फरमाए थे। आपकी दाढ़ी मुबारक घनी थी, भारी दाढ़ी थी, भारी एक मुठ थी, और दाढ़ी में और सर में 14 सफेद बाल थे या 20 सफेद बाल थे, शमाइल तिर्मिज़ी में दोनों रिवायतें मौजूद हैं, और आप उनको खिजाब लगाते रहे, मेहंदी का खिजाब लगाते रहे, वसम उसमें डालते रहे, उसको थोड़ा सा डार्क करने की। ये इतनी छोटे छोटे अदाएं हैं, मेरे महबूब मुझे तेरे रोशन चेहरे की कसम, मुझे तेरे स्याह जुल्फों की कसम, मैंने तुम्हें कोई नहीं छोड़ा, मैं तुम पे नाराज कोई नहीं, तेरे लिए दुनिया मुसाफर खाना है, आखिरत तेरा असल ठिकाना है, मैंने तुम्हें इतना देना है कि तू राजी हो जाए। फिर जब आदमी कसम वहां उठाता जहाँ शक पड़ जाए, तो मैं कहता हूँ मैं डॉक्टर फकीर मोहम्मद, मुझे अल्लाह की कसम मसला ऐसा नहीं है, ऐसे है, ताकि मैं इसके शक को दूर करूं, तो मेरा रब की कसम उठा रहा, मेरे महबूब मुझे तेरे चेहरे की कसम, तेरी जुल्फों की कसम, मसला ऐसा नहीं है, मैं तुम पे नाराज नहीं। फिर आदमी पिछली कहानियां छेड़ बैठता है, पिछली कहानियां छेड़ बैठता है, तुम्हें याद नहीं मैंने फला मौके पर तुम्हारे साथ ये किया, फला मौके पर तुम्हारे साथ ये किया, तो अब भला मैं तुमसे नाराज हो सकता हूँ? नहीं नहीं, कोई नाराजगी की बात नहीं, तुम्हें गलतफहमी हो गई है। तो अल्लाह ताला की अगली सुनो, पहले तो कसमें उठाता है, तेरे रोशन चेहरे की कसम, तेरी स्याह जुल्फों की कसम, मैं तुम पे नाराज नहीं, मैंने तुम्हें कोई नहीं छोड़ा, तेरे लिए दुनिया मुसाफर खाना, तेरे लिए आखिरत असल ठिकाना, मैंने तुम्हें इतना देना है कि तू राजी। ये जल्दी जल्दी में कहा हुआ कलाम है, जल्दी जल्दी में, कि जब आदमी को मुसीबत, जब आदमी को परेशानी हो तो जल्दी जल्दी अपनी बात पूरी करता है। अल्लाह तो परेशानी से पाक है, मैं सिर्फ ये लहजा सुना रहा हूँ, अल्लाह हर लहजे से पाक ज़ात है, सिर्फ समझाने समझने के लिए इस तरह ये लहजा मैंने बनाया है। अब पहले कसमें उठाई, फिर पिछली कहानियां छिड़ी, अलम यजिद का यतीमन फआवा, तुझे याद है तू यतीम था, मैंने तुम्हें ठिकाना दिया, तो भला मैं तुम पे नाराज हो सकता हूँ? तुझे मेरी तलब थी, मैंने तुम्हें अपना आप दिखा दिया, भला मैं तुम पे नाराज हो सकता हूँ? मैंने तेरी तंगियां देखी तो मैंने तेरी तंगियों को दूर कर दिया, भला मैं तुम पे नाराज हो सकता हूँ? अगली सूरत में इसी के साथ है, अलम नशरह लक सदरक, अलम मैंने तेरा सीना खोला, मैंने तेरा सीना नहीं खोला तो बता मैं भला तुमसे नाराज हो सकता हूँ? वदअना अनका विज़रक, मैंने तेरे बोझ हटाए तो भला मैं तुम पे नाराज हो सकता हूँ? वरफअना लका ज़िक्रक, मैंने तेरे नाम को बुलंद किया, भला मैं तुम पे नाराज हो सकता हूँ? मैं तो तुझ पर, तेरी अदाओं पर, तेरी हर हर शय से मुझे प्यार है, लेस्टर वालों से कहता हूँ कि वो भी तुझसे प्यार करें, उन्हें प्यार कोई नहीं है, लेस्टर वालों से कह रहा हूँ कि वो भी उससे प्यार करें, क्योंकि दुनिया भी बने, उनकी आखिरत भी बने। तो मेरे भाइयों, नमाज का वक्त करीब है, अल्लाह के सामने सर झुकाओ और अल्लाह के रसूल की जिंदगी को अपनी जिंदगी बनाओ। आज तक इस पर जो कोताहियाँ हुई, जो कमियाँ हुई, उस पर अल्लाह से माफ़ी मांगो और तौबा करो कि मेरा अल्लाह माफ़ करने वाला और दरगुजर करने वाला है, कि माफ़ी अल्लाह के यहाँ इंतहाई पसंदीदा अमल है, और तौबा करना अल्लाह के यहाँ इंतहाई पसंदीदा अमल है। अल्लाह के नबी का फरमान है, तुम सारे नेक बन जाओ
तो अल्लाह तुम्हें मौत दे के जन्नत में डाले और एक कौम पैदा करे जो गुनाह करें फिर माफी मांगे फिर अल्लाह ताला उनको माफ करे। तो जिला तीन चिल्ले तो अपनी अपनी तरतीब के मुताबिक जब तुम चाहोगे इंशाल्लाह निकलोगे, नियत तो कर लो ना निकल दी, लेकिन एक नियत सारा डगमग करे। ऊपर भी लोग बहुत हैं, सामने हाल भी भरा हुआ है माशाल्लाह, खड़े हुए हैं दरवाजों में गैल और सीढ़ियों में, मैं आप सब और अक्सर माशाल्लाह मुझे नौजवान नजर आ रहे हैं। अल्लाह ताला आपका ये आना कबूल फरमाए। एक बात मेरी सारा मजमा मान लो कि आज के दिन में आज तुम सारे भाई यहाँ से तौबा करके वापस जाओ, बगैर तौबा के ना जाओ। बहुत जिंदगी अपनी मर्जी की गुजार ली, बहुत मर्जी का देख भी लिया, खा भी लिया, सुन भी लिया, पहन भी लिया, अपनी मर्जी का सारा कुछ कर लिया। आज ही अल्लाह से वादा करें कि मेरे आका आज के बाद वो होगा जो तू चाहेगा, आज तेरे चाहे को पूरा करेंगे, तेरी मंशा को पूरा करेंगे, तेरी चाहतों को अपनी चाहत बनाएंगे, और आज तक जो उसमें कोताही हुई है या अल्लाह उस पर तो हमें माफ़ फरमा दे। तो इसकी सारे भाई नियत करते हो, मेरे रब का फरमान है मेरा बंदा तू इतने गुनाह कर कि जमीन से उठा और आसमान की छत को लगा, इतने गुनाह करने के लिए फरिश्ते भी गुनाहगार होकर जमीन पर उतर आए और इंसान जिन्नात मिलकर गुनाह करें तो अल्लाह की कसम इतने गुनाह नहीं कर सकते कि जमीन से उठाकर आसमान की छत को लगा दें। लेकिन मेरा अल्लाह कहता है लेस्टर का एक मर्द एक औरत इतने गुनाह करे कि जमीन से उठाए और आसमान की छत को लगा दे, तो लोग कहेंगे तू बदबख्त है, तू कमीना है, तू ऐसा है, तेरी बख्शिश नहीं, तेरी माफी नहीं, तू बहुत गलत इंसान है। और मेरा अल्लाह कहता है तू किसी के ना सुनना, तू सिर्फ एक दफा मुझसे कहना या अल्लाह माफ कर तो मैं तेरे सारे माफ करूंगा। कितने जो आसमान की छत को है, हमारे तो ये घर की छत तक नहीं पहुंचे हुए गुनाह, तो मेरा रब तो कह रहा तुम इतने करके आसमान की छत को लगा दे। तो अगर उसके बाद सिर्फ एक दफा कह दे एक दफा कि या अल्लाह मुझे माफ कर तो मैं तेरे सारे माफ करूंगा, वला उबाली और मुझे कोई परवाह नहीं होगी और फौरन तुझसे दोस्ती लगाऊंगा, फौरन फौरन दोस्ती लगाऊंगा। ईसा अलैहिस्सलाम के साथी गुजर रहे, तो ईसा अलैहिस्सलाम गुजर रहे थे डाकू की नजर पर, डाकू की, तो उसने जब चेहरा नबूवत को देखा तो उसे शर्मिंदगी हुई, उसने कहा मेरी तौबा, आइंदा डाके नहीं डालूंगा, मैं तेरे नबी का साथी बनता हूँ, और ऊपर से उतरा और उनके साथ हो गया। तो ईसा अलैहिस्सलाम के साथियों में से एक आदमी उसके साथ, तो उसने हकारत से उसको ऐसे देखा, ये नेक लोगों को शैतान एक चक्कर देता, बता दूँ नेक लोगों को शैतान नेकी के तकब्बुर में फंसाता है और वो जो दीन से दूर लोग हैं ना उनसे नफरत करते, उनसे मोहब्बत नहीं करते, नफरत करते, ये शराबी है, ये जानी है, ये शराब बेचता है, ये सुअर बेचता है, इसके बच्चे ऐसे हैं, ये खुद ऐसा है, ये बातें कभी ना किया करो, अल्लाह से डरा करो। नेकी का तकब्बुर आदमी को तबाह कर देता है, तबाह कर देता है, तबाह कर देता है। पैसे का तकब्बुर छोटी चीज है और नेकी का तकब्बुर उससे भी बड़ी चीज है। हमेशा बोलना है तो अपने ऐब बोलो, अपनी कमियां बोलो, अपनी कोताहियां बोलो, किसी के ऐब ना बोलो। तो उसने ईसा अलैहि सलाम का सहाबी है, सहाबी सहाबी, उसने उसको यूं देखकर कहा, कोई लफ्ज नहीं बोला कि तू कौन बदमाश डाकू इधर आ गया, नहीं, सिर्फ भूं किया हकारत से, ऐसे किया बस। हाय हाय बेनियाज अल्लाह का अर्श हिल गया, जिब्रील आ गया, कहने लगा या नबी अल्लाह आपके पीछे दो आदमी जा रहे हैं, एक आपका सहाबी है, एक डाकू गुनाहगार है। अल्लाह ताला डाकू गुनाहगार से कह रहा है कि तुझे तेरे सारे गुनाह मैंने माफ कर दिए, तू नई जिंदगी शुरू कर, तुझे नई जिंदगी मुबारक हो। और एक आपका सहाबी है, उसके बारे में अल्लाह कह रहा है मैंने तेरी सारी नेकियां बर्बाद कर दी, तू भी नए सिरे से जिंदगी शुरू कर, तेरी पिछली सारी नेकियों को मैंने मरदूद कर दिया, कि तूने मेरे बंदे को हकीर क्यों समझा। हाय हाय एक डाकू सिर्फ एक बोल पे अल्लाह का इतना मुकर्रम बन सकता है,
वो भी ईसा अलैहिस्सलाम का उम्मती, आप तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हैं। अगर हम तौबा करेंगे तो अल्लाह की रहमत कैसे मुतवज्जे होगी? तो मेरे भाइयों, ऊपर वाले लोग भी, नीचे मेरे सामने भी जो बैठे हैं, आप सबसे मैं ये हाथ जोड़ के दरख्वास्त करता हूँ कि आज तौबा करके हो। तो क्या इरादा है, तौबा की नीयत करते हो? तो सारा मजमा, ऊपर वाला भी, आप भी, खड़े भी, सब कहो या अल्लाह मेरी तौबा। एक दफा फिर कह दो या अल्लाह मेरी तौबा। एक दफा फिर कह दो या अल्लाह मेरी तौबा। अल्लाह आपकी तौबा कबूल फरमाए। अब इस पर पक्के रहना, अगर टूट जाए तो डरने की बात नहीं, जब टूटे फिर अल्लाह से माफी मांगना, अल्लाह फिर माफ कर। जितनी दफा टूटे उतनी दफा माफी मांग लेना, हर दफा अल्लाह ताला माफ कर देगा, हर दफा अल्लाह माफ कर देगा। टूटी चीज को जोड़ो तो जोड़ नजर आता है, टूटी चीज को जोड़ो तो जोड़ नजर आता है। और अल्लाह कहता है तेरी टूटी तौबा को ऐसा जोड़ूंगा कि जोड़ नजर भी नहीं आएगा। भाई नियत कर ली ना सामने, अब बताओ वे सारी दुनिया से हमने तौबा भी करानी है, तौबा पे पुख्ता भी होना है, जो भाई तैयार हूँ अपने नाम पे। क्या हर महीने 3 दिन कौन लगाएगा? सारे हर महीने 3 दिन लगाते रहे, जुमरात को अपने मरकज में रहते रहे, अपनी मस्जिद पर गश्त करें, अपने घर में मस्जिद में तालीम करें और अपने बच्चों को टाइम दें। आप पराए देश में रहते हैं, यहाँ अगर अपने बच्चों को टाइम नहीं दिया जाएगा तो ये जायज़ हो जाएगा। उनको टाइम देना जरूर, उनके लिए दुआ करें, तमाम वालदैन की दुआ औलाद के हक में कबूल है, अल्लाह ताला उसे अरशों के ऊपर उठा देता है। तो दुआ का हिस्सा बनाया जाए। नबियों ने दुआ की, रब्बना हब लना रब्ब हब ली मिन अस्सालिहीन। नबियों ने दुआ की कि या अल्लाह हमें नेक औलाद अता कर। और अल्लाह के नेक बंदों ने दुआएं की, रब्बना हब लना मिन अज़्वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता अयुनन व जअलना लिल-मुत्तक़ीन इमामा। तो अपनी औलाद को टाइम दिया करें, अपने जॉब्स ऐसी ना हों कि सारी ताकत वो निचोड़ लें और आपको वक्त ही ना मिले अपने बच्चों से बात करने का। अपने आप को थोड़ा फ्री रखने की कोशिश करें, मस्तूरात को काम पर ना लगाएं, मस्तूरात अपने घर में रहें और बच्चों की तरबियत के लिए कोशिश करें। हिदायत तो अल्लाह देता है, नबियों की औलादें गुमराह हो गई तो इसमें इंसान बेबस है, लेकिन कोशिश करने पर अल्लाह ताला मन जद्दा वजद अल्लाह अपने फजल करम एहसान से ज़रूर हाथ पकड़ता है और ज़रूर रहनुमाई फरमाता है। वक्त दिया जाए, तालीम के हल्के काम किए जाएँ और फजाइल की तालीम की जाए और सीरत की बातें अपने अपने बच्चों को बताई जाएँ ताकि उन्हें ये पता चले कि हमारा मुआशरा कुछ और है, हमारी तरजीहात कुछ और हैं और हमारी ज़िंदगी गुजारने का तरीका दूसरों से जुदा है, मुख्तलिफ है। तो जितनी इसकी आप इंशाल्लाह कोशिश फरमाएंगे उसके असरात ज़ाहिर होंगे। माँ बाप के साथ रहते हैं, सारे दीन का खुलासा दो बातें, सारे दीन का खुलासा एक अल्लाह का हक, एक अल्लाह के बंदों का हक। अल्लाह के हक में नमाज सबसे अलग दर्जे की चीज़ है। ये जितना मजमा आया है ऊपर नीचे जो बैठे हुए हैं, आपसे गुजारिश है कि आज के बाद नमाज कोई ना छोड़े। नियत करते हैं सारे लेस्टर में कोई बेनमाज मस्जिद। मैंने तो उनसे कहा, मरकज़ वालों से, कि अल्लाह से दुआ करो, आपका मरकज़ बहुत छोटा है, अल्लाह आपको बड़ा मरकज़ अता करे। बड़ी नीयत करो करने वाला तो अल्लाह, हमने कौन सा करना होता है? अल्लाह ने करना है, जब वो इरादा करेंगे तो अल्लाह अपने गैब से असबाब भी पैदा फरमाएगा। सिर्फ लेस्टर वाले शब जुमा में आना शुरू कर दें तो इससे 20 गुना मरकज भी होगा तो वो छोटा पड़ जाएगा। तो अल्लाह से अपने बड़ी बड़ी मस्जिदें मांगो, बड़े बड़े मराकज मांगो और उनको भरने के लिए मेहनत करो, कोशिश करो। हर महीने 3 दिन अगर बाकायदगी से सारा मजमा और एक नमाज की पाबंदी हो जाए। नमाज अल्लाह ताला ने आसमानों पर बुलाकर फ़र्ज की और 50 नमाजें फ़र्ज की, फिर 5-5 करके घटाई नमाज की अजमत अहमियत बिठाने बताने के लिए कि तुम दुनिया में हो तो सिर्फ नमाज पढ़ने के लिए, लेकिन तुम्हारे और काम भी हैं, तो चलो हम तुम्हें 5 नमाजें देते हैं। लेकिन जब अल्लाह ताला ने घटाते घटाते 5 कर दी तो जब अल्लाह के नबी वापस होने लगे तो अल्लाह ने कहा, मेरे महबूब, पढ़ने को ये 5 हैं लेकिन मेरे दफ्तरों में ये 50 भी लिखी जाएंगी। तेरी उम्मत की हर नमाज के बदले में 10 नमाजें हैं।
जब ये आयत उतरी मंजा बिल हसनत फलहु अशर अमसालिह, ऐ मेरे नबी तेरी उम्मत का एक नेकी दस नेकी। तो ये कानून तो इंटरनेशनल है, पहली उम्मतों के लिए भी था। तो अल्लाह ताला के नबी ने अर्ज की, या अल्लाह ये तो सब के लिए था, मेरी उम्मत को तो कुछ ज्यादा अता फरमा। तो अल्लाह ने दूसरी आयत उतारी, मन दल्लज़ी युक़रिज़ुल्लाह क़र्ज़ान हसनन फ़युज़ाफ़ लहु अज़ाफ़न कसीरा, जो मुझे कर्जा देगा मैं उससे कई गुना करके ज्यादा करूँगा। तो इस पर अल्लाह के नबी ने अर्ज की, या रसूलल्लाह ये भी थोड़ा है, मेरी उम्मत को और ज्यादा अता फरमा। तो अल्लाह ने तीसरी आयत उतारी, مثل الذين ينفقون أموالا في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنوات في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم। कि तेरी उम्मत का एक नेकी करने वाले को 700 गुना तक देता हूँ। 700 तो बहुत ज़्यादा हो गया ना, एक का 700। तो अल्लाह के नबी पे कुर्बान जाऊँ, उन्होंने इस पर भी राजी नहीं हुए, कहा या अल्लाह ज़िद उम्मती, अल्लाह मेरी उम्मत को कुछ और ज़्यादा अता फरमा। फिर अल्लाह ने फरमाया, चलो मैं तेरी उम्मत के लिए ये छोड़ता हूँ ज़रब तकसीम, इन्नमा युवफ़्फ़स्साबिरून अजरहुम बग़ैर हिसाब, मैं तेरी उम्मत के सब्र वालों को बेहिसाब। नमाज की पाबंदी की जाए। दूसरी चीज़ जो जो दीन का दीन की इंतहाई अहम चीज़ है, वो अच्छे अखलाक हैं, वो अखलाक की बुलंदी है। अखलाक की बुलंदी तीन चीज़ों का नाम है, तसल मन कता, जो तोड़े उससे जोड़ो, वतोती मन हरमक, जो तुम्हें तुम्हारा हक ना दे तुम उससे उसका हक दे दो, वताफ़ मन सलमक, जो तुम पर ज्यादती करे उससे माफ़ कर। ये तीसरे तीन चीज़ें हैं अच्छे अखलाक का इंतहा। अच्छे अखलाक बड़ी आली सिफात हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया एक दफ़ा, अच्छे अखलाक 360 सिफात का नाम है। कोई एक सिफत भी किसी में आ गई तो जन्नत में चला जाएगा। अच्छे अखलाक कैसी आली चीज़। अबू बकर सिद्दीक बैठे थे, कहने लगे या रसूलल्लाह उन 360 में मेरे अंदर भी कोई है? तो आपने फरमाया, अबू बकर तेरे अंदर सारे के सारे, तो सारे अखलाक का हामिल है, बेहतर है, मजमूआ है। तो हमें एक भी मिल जाए तो बहुत है। उन 360 का खुलासा तीन बातें, 360 अखलाक का खुलासा तीन बातें। जो आपसे अच्छा सलूक नहीं करता, आप उसके साथ अच्छा सलूक करें। जो आपको कैम शो नहीं करता, आप उसको कैम शो करें। कैम शो वाले को तो आसान है कैम शो करना, लेकिन जो मुंह इधर मुंह कर जाए, इधर मुंह फेर जाए, उसको आगे जाके कैम शो करो, तो फिर आप जुनैद बगदादी बनोगे अपने। जो तुम्हें तुम्हारा हक नहीं देता, तुम उसे उसका हक दे दो। जो तुम पर ज्यादती करता है, तुम उसे माफ कर। ये काम बड़ा मुश्किल था, तो अल्लाह के नबी ने कहा, मैं गारंटर हूँ जो ये काम करेगा मैं जन्नत और फिरदौस में घर लेगा। और जहाँ रिश्ता हो वहाँ वहाँ अखलाक का तकाजा बढ़ जाता है। माँ बाप हैं तो अखलाक का तकाजा बहुत बढ़ जाएगा। माँ बाप के आगे अल्लाह का तला तकुल्लहुमा उफ, माँ बाप के आगे हूँ भी न कर, हाँ इतना लफ्ज भी माँ बाप के आगे मत बोल, भला तनहर हुमा, बदतमीजी से बात न कर। अल्लाह के नबी का फरमान है, जिसने माँ बाप को दुख दिया उस पर अल्लाह की लानत, उस पर फरिश्तों की लानत, उस पर ज़मीन आसमान की लानत। न उनकी नमाज कबूल है, न रोज़ा कबूल है, न सबक कबूल है। और आपने एक दफ़ा अजब इजाद फरमाया, आपने फरमाया, काश मेरी माँ जिंदा होती, काश मेरी माँ जिंदा होती, तो मैं उसकी ऐसी खिदमत करता कि मैं इशा की नमाज के मुसल्ले पे खड़ा होता और मैं सूरत फातिहा पढ़ रहा होता, और इधर से मेरी माँ कहती, बेटा मोहम्मद, तो मैं माँ की खातिर नमाज तोड़ देती, और मैं कहता लब्बैक या अल्लाह, माँ जी लब्बैक, नमाज में बाद में। आपने हजरत उमर से फरमाया, उमर तेरे दौर में एक शख्स आएगा, उसका नाम होगा उवैस, और उसका कबीला होगा आमिर, और उसकी शाख होगी कर्म, और उसका रंग होगा काला, और उसका कद होगा दरमियाना, और उसकी कमर पे होगा एक निशान सफेद। जब वो आए तो उमर और अली, तुम दोनों उससे दुआ करो,
उमर और अली से कहा जा रहा है दुआ करना, तो इसलिए उनसे हम दोनों दुआ करने का। हाँ, उसने माँ की ऐसी खिदमत कर दी है कि जब वो हाथ उठाता है तो अल्लाह उसके हाथ खाली नहीं करता। और अल्लाह ताला जब लोग जन्नत में जाएंगे तो अवैस भी जन्नत में जाएंगे रहमतुल्लाह, तो उनको जन्नत के दरवाजे पर अल्लाह रोक लेगा, बाकी को कहेगा जाओ उनसे कहेगा तुम रुक जाओ, तो वो कहेंगे या अल्लाह मुझे क्यों रोका है, तो अल्लाह ताला फरमाएंगे तुझे इसलिए रोका है कि मैं तुझे हक देता हूँ, तू शफात कर, जिस जिस को कहेगा तेरी तो खैर आज लाखों इंसानों को जन्नत में ला। और उसके पीछे कोई इलम जोहद तकवा ये अमल नहीं है, सिर्फ माँ की खिदमत। और आपसे पूछा गया या रसूल अल्लाह क़यामत कब आएगी, आपने फरमाया अल्लाह को पता है कब आएगी। तो पूछने वाले ने पूछा या रसूल अल्लाह कोई निशानी बताएं, तो आपने फरमाया जब माओ को लोग जलील करेंगे तो क़यामत आएगी। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिहाद पे तैयार हो, तो उनकी माँ ने कहा मैं अकेली हूँ मुझे छोड़ के ना, कि नहीं अल्लाह के नबी ने तरगीब दी है मैं जा रहा हूँ। उनकी माँ ने कहा मैं तुझे अपने दूध का वास्ता दे, मैं तुझे दूध पिलाया मुझे छोड़ देना, जब मैं अकेली हूँ बूढ़ी हूँ मैं जा रहा हूँ। वो चले गए तो अबू हुरैरा की माँ ने अल्लाह के नबी को पैगाम भेजा कि अबू हुरैरा को मैंने दूध का वास्ता दिया फिर भी नहीं रुका जिहाद पे जा। अबू हुरैरा हथियार सजा के मस्जिद में आया तो मैंने बताया था ना कहा मुँह यूँ कर दो, अबू हुरैरा आए तो आपने मुँह यूँ कर, वो परेशान हो गया कि अल्लाह के नबी को पता होता था तुम तो ये नाराज़ कम हो। तो सामने आया या रसूल अल्लाह क्या हुआ, आपने कहा मेरी नज़रों से दूर हो जा, तू माँ के दूध के वास्ते को भी ठुकरा के आ रहा, इतना बेहस है कि तेरी माँ ने तुझे दूध का वास्ता दिया फिर भी तू नहीं माना, चले जाओ मुझे तुम्हारे जिहाद की कोई ज़रूरत नहीं, जाओ अपनी माँ की खिदमत करो, माँ की खिदमत ही तेरा जिहाद है। तो भाई आपके देश में ओल्ड हाउस बने हुए हैं जहाँ बूढ़ों को धक्का दे रहे, अब तो मुसलमानों को भी बन गए हैं जहाँ मुसलमान भी अपने बूढ़े माँ बाप को छोड़ रहे हैं। ये जुल्म सितम ना करो, ये जुल्म सितम ना करो, ये जुल्म सितम ना करो, अपनी जन्नत बना लो, अपनी जन्नत बना लो, उनकी खिदमत कर लो, तो अल्लाह की कसम यही अमल आपके जन्नतुल फिरदौस तक जाने का सबब और ज़रिया बन जाएगा। शादीशुदा हो तो अपनी बीवियों के साथ अच्छा सलूक करो, अल्लाह के नबी ने फरमाया जो ये चाहे उसका घर मेरे घर के सामने बने, मेरे घर के सामने बने, तो एक अपनी बीवी से अच्छा सलूक करे, एक अपने अखलाक अच्छे करे, तो उसका घर जन्नत में मेरे घर के सामने हो। बीवी से हुस्न सलूक की इतना जोर क्यों लिया कि बीवी से हुस्न सलूक होगा तो वो यकसुई से बच्चों की तरबियत कर सके और बच्चों को ईमान वाला बना सके। अगर खामिन की तरफ से बदतमीजी होगी, ज्यादती होगी, जबान की तेज़ी होगी, उसके ख्याल मुंतशिर, उसका दिमाग मुंतशिर, वो औलाद को भी टाइम ना दे सकी। और एक घर को सलामत रखना इतना ज़रूरी है कि अल्लाह तबारक व तआला इतने ही बड़े फ़ज़ाइल सुना रहा है कि अगर मियाँ बीवी आपस में लड़ पड़े फिर उनमें सुलह हो जाए तो इस सुलह पर उनके पिछले सारे गुनाह अल्लाह माफ़ कर। अपने घरों को भाई आबाद करो हुस्न सलूक के साथ, प्यार अपनी औलाद का भी इकराम करो, उनको भी डांट डपट की बजाय प्यार मोहब्बत से समझाओ। मौके पे औलाद को मटो, मौके पे नहीं टोकना चाहिए, जब वो गलती कर बैठे फिर उनको प्यार मोहब्बत से समझाओ। यहाँ तो वैसे ही आज़ादी है, माँ बाप को समझते कुछ नहीं है, तो प्यार मोहब्बत से कोशिश करके और ख़ुद भी तबलीग में लगो, अपने बच्चों को भी तबलीग में लगाओ। कुछ वक्त कुरान की तिलावत के लिए मुकर्रर करो, कुछ वक्त अल्लाह पाक के जिक्र के लिए मुकर्रर करो, और आखिरी बात ये है कि अपनी ज़बान की हिफाजत करो, अपनी ज़बान को गीबत से पाक करो। नेक लोगों को शैतान जिना की दावत नहीं देता, जिसके मुंह पर दाढ़ी हो, सर पर पगड़ी हो, वो उसको शैतान ये नहीं कहेगा चल जुए खाने में चल के जुआ खेल, उसको ये नहीं कहेगा चल जाके पब में शराब पी, उसे पता है कि ये सौदा ये नहीं खरीदेगा। वो उसे दावत देता है ये ज़बान की तेज़ी की, उसकी ज़बान में काट पैदा कर देता है, गीबत की, तंज की, ताने की,
مشتر کی حقارت کے بول، اوروں کی برائیاں، ان کے برائیوں کو بولنا، اس سے ان کی نیکیوں کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ تو بھائی اس سے اپنے آپ کو بچاؤ، زبان کی حفاظت ہوگی تو سارا دین محفوظ رہے گا۔ آپ نے حضرت معاذ سے فرمایا، معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں، سنو میری بات غور سے، معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں؟ تو آپ نے عرض کی، بتائیں تو مجھے دیکھو سارا۔ تو آپ نے کہا، معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں؟ ان کا جی بتائیں۔ تو آپ نے زبان باہر نکالی اور اپنے دونوں انگلیوں سے پکڑا، دیکھ رہے ہیں آپ، ان کو فزیکلی کر کے دیکھا کہ معاذ سارے دین کا خلاصہ یہ ہے کہ زبان قابو میں رکھو۔ زبان قابو میں ہے تو سارا دین قابو میں ہے، زبان بے قابو ہے تو سارا دین بے قابو ہے۔ تو سارے بھائی نیت کرتے تو سبحانک اللہم و بحمدک۔